जय जगन्नाथ। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର ନମସ୍କାର। ଆଜି ଆମେ ଆରମ୍ଭ କରିବା ଆମର ହାଲୋ ଆଲକେନ୍ ହାଲୋରିନ୍ ଚାପ୍ଟର ଫୋର୍ଥ ଲେକ୍ଚର ହେଲା କି ଆମେ ଥାର୍ଡ ଲେକ୍ଚର ଯେଉଁ ଥିଲା ଆମର ମେଥଡ୍ ଅଫ୍ ପ୍ରିପାରେସନ୍ ଆମେ ପଢ଼ୁଥିଲେ, ମେଥଡ୍ ଅଫ୍ ପ୍ରିପାରେସନ୍ ଫ୍ରମ୍ ଆଲକୋହଲ୍ସ ଆମେ ପଢ଼ୁଥିଲେ, ଡିଟେଲ୍ସ ରୁମ୍ ବଢ଼ିଆରେ ପଢ଼ାଇଥିଲି। ଯେଉଁମାନେ ଦେଖିଥିଲ ଆଉ ଯେଉଁମାନେ ବୁଝିଛ ହେଲା କି ସେମାନେ ଫୋର୍ଥ ଲେକ୍ଚର ପାଇଁ ଯେମିତି ଅପେକ୍ଷା କରିଥିବେ, ସେଥିପାଇଁ ଇଏ ଫୋର୍ଥ ଲେକ୍ଚର ଆଜି ଆମେ ସୁଟ୍ କରୁଛେ। ଇଏ ଆଜି ସନ୍ଧ୍ୟା ଭିତରେ ଯେମିତି ହେଲେ ତୁମକୁ ମିଳିଯିବ ହେଲା। ଆଚ୍ଛା, ତ ଫୋର୍ଥ ଲେକ୍ଚର ଯେଉଁ ଆଜି ଆମର, ଏଥିରେ ଆମେ ପଢ଼ିବା ମେଥଡ୍ ଅଫ୍ ପ୍ରିପାରେସନ୍ ଅଫ୍ ହାଲୋ ଆଲକେନ୍ ଫ୍ରମ୍ ହାଇଡ୍ରୋକାର୍ବନ୍ସ। ହାଇଡ୍ରୋକାର୍ବନ୍ ଭିତରେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ପଢ଼ିବା ଆଲକେନ୍ସ, ବୁଝିଲୁ ପଢ଼ିବା ଆଲକେନ୍ସ, ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଇଏ ଆଉ ବହୁତ ଇଜି ବି ହେଲା। ଏଥିରେ କିନ୍ତୁ କିଛିଟା ଡିଫରେଣ୍ଟ ଜିନିଷ ବି ମୁଁ କହିବି, ଯେଉଁଟା ତୁମର ଏଣ୍ଟ୍ରାନ୍ସ ପାଇଁ ବି କାମରେ ଆସିବ ହେଲା କି। ତ ତୁମେ ଯେଉଁଟା ତୁମର ସାର୍ମାନଙ୍କଠୁ ପଢ଼ିଛ ବା କିଛି କଲେଜରେ ପଢ଼ିଛ ବି ଯାହା ବି ଯେଉଁଠୁ ପଢ଼ିଛ, ଟିକିଏ ଅଧିକ ଆମେ ବି ଜିନିଷ ଜାଣିବା ଯେଉଁଟା ତୁମ ଏଣ୍ଟ୍ରାନ୍ସ ପାଇଁ ବି କାମରେ ଆସିବ, ବୁଝିଲା। ତ ଜଲ୍ଦି ଫଟାଫଟ ଫଟାଫଟ ଖାତା ପେନ୍ ବାହାର କର, ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ଆମର କ୍ଲାସ୍। ଠିକ୍ ଅଛି, ରେଡ଼ି, ଆରମ୍ଭ କରିବା। ତ ଇଏ ଆସିବ ଫ୍ରମ୍ ଆଲକେନ୍। ତ ଆଜି ଆମର କ୍ଲାସ୍ ଆସିବ ମେଥଡ୍ ଅଫ୍ ପ୍ରିପାରେସନ୍ ଅଫ୍ ହାଲୋ ଆଲକେନ୍ ଫ୍ରମ୍ ଆଲକେନ୍। କେଉଁଥିରେ ଆମେ ବନେଇବା, ଆଲକେନ୍ରୁ ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରିବା ହାଲୋ ଆଲକେନ୍। ଠିକ୍ ଅଛି, ଚଲ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ଦେଖ ଆଲକେନ୍ରୁ ଯେଉଁ ହାଲୋ ଆଲକେନ୍ ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରନ୍ତି, ଜେନେରାଲି ହାଲୋଜେନ୍ ଆଡ୍ କଲେ ହିଁ ବନେ। ଆଲକେନ୍ରେ କ'ଣ କରନ୍ତି ନା ହାଲୋଜେନ୍ ଆଡ୍ କରାଯାଏ। ହାଲୋଜେନ୍ ଆଡ୍ କରିବା ପ୍ରୋସେସ୍କୁ କୁହନ୍ତି ହାଲୋଜିନେସନ୍, ଯେମିତି ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଆଡ୍ କରିବାକୁ କୁହନ୍ତି ହାଇଡ୍ରୋଜିନେସନ୍, ପାଣି ଆଡ୍ କରିବାକୁ କୁହନ୍ତି ହାଇଡ୍ରେସନ୍, ସେମିତି ହାଲୋଜେନ୍ ଆଡ୍ କରିବାକୁ କୁହନ୍ତି ହାଲୋଜିନେସନ୍। ତ ଅର୍ ମୁଁ ଲେଖିପାରିବି ମେଥଡ୍ ନାଁ ହେଉଛି କ'ଣ, ହାଲୋଜିନେସନ୍ ଅଫ୍ ଆଲକେନ୍। କ'ଣ କହିପାରିବି, ହାଲୋଜିନେସନ୍ ଅଫ୍ ଆଲକେନ୍, ହାଲୋଜିନେସନ୍ ଅଫ୍ ଆଲକେନ୍, କ୍ଲିଅର୍, ବୁଝିଲା। ତ ଏଇ ମେଥଡ୍ ନାଁ ଆସିଲା ହେଉଛି କ'ଣ, ଫ୍ରମ୍ ଆଲକେନ୍ ବା ହାଲୋଜିନେସନ୍ ଅଫ୍ ଆଲକେନ୍। ତ ହାଲୋଜିନେସନ୍ ଅଫ୍ ଆଲକେନ୍ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ଆଲକେନ୍ରୁ ହାଲୋ ଆଲକେନ୍ ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ କରିବା, ଆଲକେନ୍ରୁ ହାଲୋ ଆଲକେନ୍ ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ କରିବା। ଠିକ୍ ଅଛି, ଖାତା ପେନ୍ ମାରିଗଲା, ରେଡ଼ି, ଠିକ୍ ଅଛି। ଯାହା ପଢ଼େଇ ଚାଲିବୁ ସେ ଅନୁସାରେ ତୁମ ହାତ ବି ସେପଟେ ଚାଲିବା ଦରକାର। ଦେଖ କ'ଣ କରାଯାଏ ନା, ଯେକୌଣସି ଗୋଟେ ଆଲକେନ୍ ଆମେ ନେବା, ଆଲକେନ୍କୁ ଆମେ ହାଲୋଜେନ୍ ଆଡ୍ କରିବା, ହାଲୋଜିନେସନ୍ ମତଲବ ହାଲୋଜେନ୍ ଆଡ୍ କରିବା। ହାଲୋଜେନ୍ ଯେଉଁ ଆଡ୍ କରାଯାଏ ଇନ୍ ପ୍ରେଜେନ୍ସ ଅଫ୍ ଅ ଡିଫ୍ୟୁଜ୍ଡ ସନ୍ଲାଇଟ୍। ତ ଡିଫ୍ୟୁଜ୍ଡ ସନ୍ଲାଇଟ୍ ପ୍ରେଜେନ୍ସରେ ଆଡ୍ କରାଯାଏ, ଡାଇରେକ୍ଟ ସନ୍ଲାଇଟ୍ ଦିଆଯାଏନି। କାହିଁକି ଡାଇରେକ୍ଟ ସନ୍ଲାଇଟ୍ ଦିଆଯାଏନି, ଆମେ ଲାଷ୍ଟକୁ ପଢ଼ିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ରିଆକ୍ସନ୍ର କଣ୍ଡିସନ୍ ପଢ଼ିବା, ଲାଷ୍ଟକୁ ପଢ଼ିବା ଯେ କ'ଣ ପାଇଁ ଏସବୁ ଜିନିଷ କରାଯାଏନି, ବୁଝିଲା। କିଛି ଟେନସନ୍ ହେବାର ନାହିଁ, ମୁଁ କହିବି କ'ଣ ପାଇଁ ଡିଫ୍ୟୁଜ୍ ସନ୍ଲାଇଟ୍ ନିଆଯାଏ, ଡାଇରେକ୍ଟ ସନ୍ଲାଇଟ୍ କ'ଣ ପାଇଁ ନିଆଯାଏ ନାହିଁ, କ୍ଲିଅର୍। ଆଚ୍ଛା, ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ନେଲେ ଆଲକେନ୍, ଆଲକେନ୍ରେ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ହାଲୋଜେନ୍ ଆଡ୍ କଲେ, ଇଏ ହାଲୋଜେନ୍ ଆସିବ, ଇଏ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍, ହାଲୋଜେନ୍ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଗୋଟେ ଏଚ୍ ଆଉ ଗୋଟେ ଏକ୍ସ, ଏଚ୍ ଏକ୍ସ ହେଇ ପଳେଇବ, ବୁଝିଲା। ଏଥିରୁ ଗୋଟେ ହାଲୋଜେନ୍ କିରେ, ଇଏ ହେଲା ଏକ୍ସ, ଇଏ ହେଲା ଏକ୍ସ, ଏକ୍ସ ଟୁଟା ଯେମିତି ଭାଙ୍ଗିଦେବି ଏ ଟାଇପ୍ରଟା ନାହିଁ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଇଏ ହାଲୋଜେନ୍ ଆଉ ଇଏ ଏକ୍ସ, ଇଏ ତ ଏଚ୍ ଏକ୍ସ ହେଇ ପଳେଇଲେ, ବାକି ଇଏ ଯେଉଁ ହାଲୋଜେନ୍ଟା ଏଠି ଲାଗିଯିବ ଇଏ ବନିବ ଆର୍ ଏକ୍ସ, ବୁଝିଲା କି, ଲେଖି ଦେଉଛି। ତ ଏଇ ଟାଇପ୍ର ଇଏ ବନିବ ହାଲୋ ଆଲକେନ୍, କ୍ଲିଅର୍। ତ ଆଲକେନ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ହାଲୋଜେନ୍ ଆଡ୍ କରେଇଲେ, ଆଲକେନ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ହାଲୋଜେନ୍ ଆଡ୍ କରେଇଲେ ଇନ୍ ପ୍ରେଜେନ୍ସ ଅଫ୍ ଡିଫ୍ୟୁଜ୍ଡ ସନ୍ଲାଇଟ୍, ତ ହାଲୋ ଆଲକେନ୍ ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ ହେଲା। କ'ଣ ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ ହେଲା, ତ ଏଚ୍ ଏକ୍ସ ତ ସାଇଡ୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ, ତ ଛାଡ଼ିଦେବ ମେନ୍ ହେଉଛି ଆମର ହାଲୋ ଆଲକେନ୍ ଏଠି ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ ହେବ ବା ହାଲୋ ଆଲକେନ୍ ଏଠି ସିନ୍ଥେସାଇଜ୍ ହେବ, ବୁଝିଲା। ଆଚ୍ଛା, ତ ବର୍ତ୍ତମାନ କଥା ହେଉଛି କ'ଣ, ତମେ କହିଲେ ଯେ ଏଠି ଗୋଟେ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍କୁ ହଟାଇବାର ଅଛି, ତା ବଦଳରେ କ'ଣ ହାଲୋଜେନ୍ ଲଗେଇବାର ଅଛି, ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ହଟିବ ତା ବଦଳରେ ହାଲୋଜେନ୍ ଲାଗିବ। ଗୋଟେ ସିମ୍ପଲ୍ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ୍ ଧର ମୁଁ ଦେଇଦେଉଛି, ମିଥେନ୍ CH ଫୋର୍, ଆମେ କହିଲେ ସାର୍ CH4 ଆମେ କ୍ଲୋରିନ୍ ଆଡ୍ କରିବା ଇନ୍ ପ୍ରେଜେନ୍ସ ଅଫ୍ ଡିଫ୍ୟୁଜ୍ ସନ୍ଲାଇଟ୍। ସିମ୍ପଲ୍, ଗୋଟେ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଏଠି ହଟେଇବା, ତା ବଦଳରେ କ୍ଲୋରିନ୍ ଲଗେଇବା, ତ ଏଠୁ ଗୋଟେ କ୍ଲୋରିନ୍ ଯିବ, ଇଏ ଏଚ୍ ଯିବ, HCl ବି ପଳେଇବେ, ବାକି ଇଏ କ୍ଲୋରିନ୍ ଯେ ଏଠି ଲାଗିଯିବ ବନେଇବ CH3Cl, ତ ବନେଇବ କ୍ଲୋରୋ ମିଥେନ୍। କ'ଣ ବନିବ, କ୍ଲୋରୋ ମିଥେନ୍, ବୁଝିଲାନି, ବୁଝିଲାନି। ଦେଖ ଆଉଥରେ ମୁଁ ଭଲସେ ବୁଝାଉଛି, ଆଉଥରେ ଦେଖ, ମୋ ପାଖରେ ଅଛି ମିଥେନ୍। ଦେଖ ଇଏ ହେଲା ସି, ଏଠି ହେଲା ଏଚ୍, ଇଏ ହେଲା ଏଚ୍, ଇଏ ହେଲା ଏଚ୍, ଇଏ ହେଲା ଏଚ୍, ବା ମୁଁ ଏକୁ ଲେଖିପାରିବି CH4। ଏଇଟା ହେଲା ମୋର କ'ଣ ନା ମିଥେନ୍, ଏଇଟା ହେଉଛି ମୋର କ'ଣ ମିଥେନ୍, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ମିଥେନ୍, ବୁଝିଲା ନା ବୁଝିଲାନି, ଏଇଟା ହେଲା ମିଥେନ୍, ଦେଖ ତ ହଁ। ତ ଇଏ ହେଲା ମୋର ମିଥେନ୍, ମିଥେନ୍କୁ ଆମେ କ'ଣ କଲେ ନା କ୍ଲୋରିନ୍ ଧରାଦେଲେ, ଇଏ ହେଲା କ୍ଲୋରିନ୍ ଇନ୍ ପ୍ରେଜେନ୍ସ ଅଫ୍ ଡିଫ୍ୟୁଜ୍ ସନ୍ଲାଇଟ୍, ଡିଫ୍ୟୁଜ୍ ସନ୍ଲାଇଟ୍କୁ ସର୍ଟକଟ୍ରେ DS ଲିଖିଦେଇଛି, ଡିଫ୍ୟୁଜ୍ ସନ୍ଲାଇଟ୍କୁ ମୁଁ ସର୍ଟକଟ୍ରେ DS ଲିଖିଦେଇଛି।
तो बर्तमान कौन हम जोटा कि कहते एथुरु गोटे हाइड्रोजन गोटे क्लोरीन कौन हम ना एच सी एल ही पड़ेगा माइनस एच सी एल बर्तमान ए क्लोरीन जो सेट लगे जो क्लियर अरे बुझे ना बुझे तो बर्तमान ये हाइड्रोजन हाइड्रोजन तो रहा ये हाइड्रोजन क्लोरीन सहित पड़ेगा एच सी एल की बर्तमान ये क्लोरीन टाइम सेट लगे जो ये लगेगा सी एल तो ये बनीगला कौन ना सी एच रो थ्री सी एल तो बर्तमान ये होगा मोर क्लोरोमिथेन यहाँ मोर कौन क्लोरोमिथेन बुझेगा तो आम गोटे हाइड्रोजन रिप्लेस करेले ता बदल में कौन लगेदे क्लोरीन लगे तो मिथेन रु बनला क्लोरोमिथेन आल्केन रु बनले हालो आल्केन बुझेगा से कहते हालोजेनेशन अफ आल्केन हालोजेनेशन अफ आल्केन कौन करा ना आल्केन को हालोजेन दवा सेथर हालो आल्केन प्रिपेरेसन करा जोटा कि ठीक किसी पिला क्वेश्चन आसे कि सर ए हाइड्रोजन रिप्लेस करले ता बदल में क्लोरीन लगे ये जो हाइड्रोजन गुड़ाक अच्छे एगुड़ा तो रिप्लेस हो पार बाबा हो पार है कि जदि तुम पाखे आल्केन टा एक्सेस अमाउंट रही आल्केन तुम पाखे एक्सेस अमाउंट रही इनडायरेक्टली मुझेपरि क्लोरीन तुम पाखे लेस अमाउंट रही रिएक्शन ये स्टप हो रिएक्शन ये क्लोरोमिथेन बनिक स्टप हो कि तुम पाखे जो क्लोरीन बहुत अधिक अमाउंट रही क्लोरीन तुम पाखे जो एक्सेस अमाउंट पलैसा ये मुझे लिख दूसरी इफ क्लोरीन इजी एन एक्सेस जो क्लोरीन आम पाखे बहुत अधिक अमाउंट रही रिएक्शन आगे प्रोसीड कर रिएक्शन आगे प्रोसीड कर मतलब कौन ना मतलब हूँ ये हाइड्रोजन अच्छी आपको भी आसो हालोजन रिप्लेस कर ये हाइड्रोजन अच्छी आपको भी आसो हालोजन रिप्लेस कर ये हाइड्रोजन अच्छी आपको भी आसो हालोजन कौन कर रिप्लेस कर पार मतलब जेपर्यंत सबूक हाइड्रोजन रिप्लेस नई से रिएक्शन कंटिन्यूस चलो मतलब ये चेन रिएक्शन चल गोटे कौन फलास चेन रिएक्शन हो तो चेन रिएक्शन में कंटिन्यूस रिएक्शन चलो जपर्यंत जिते इटना मिथेन चार्टा हाइड्रोजन इथेन नहीं था सी टू एस छटा हाइड्रोजन आम प्रोपेन सी थ्री एच आठटा हाइड्रोजन जपर्यंत सबूत हाइड्रोजन रिप्लेस होती है रिएक्शन कौन हम कंटिन्यू करो तो जदि क्लोरीन आम एक्सेस नहीं गली क्लोरीन इज इन एक्सेस देन चेन रिएक्शन प्रोसीड्स तो ये कौन हम चेन रिएक्शन टाइम प्रोसीड कर चेन रिएक्शन प्रोसीड्स तो धीरे धीरे चेन रिएक्शन चलो कौ पर्यंत ना जपर्यंत सबूक हाइड्रोजन रिप्लेस होगी हालोजेन न लगे जदि कितु क्लोरीन कम अच्छी इफ क्लोरीन इजी इन लेस जी क्लोरीन आम पाखे कम अच्छी तेज़ रिएक्शन ये बंद होगा मिथेन आम क्लोरीन देने क्लोरोमिथेन बनला खत्म आगे रिएक्शन जी ना कितनी आम पाखे क्लोरीन अधिक अच्छे तेल आगे रिएक्शन जी जिते हाइड्रोजन से सब जगह रिप्लेस हे तो इफ क्लोरीन इज इन ए लेस देन रिएक्शन स्टप्स तो रिएक्शन कौन हो स्टप रिएक्शन आगुक आउ आम नवा ना तो क्लोरीन आम पाखे के अमाउंट रही है सैटा इंपोर्टाट आम पाखे बाई मुझ क्लोरीन तो ब्रोमिन नहीं था ब्रोमिन क्या जब इनडायरेक्टली कह हालोजेन हालोजेन तुम पाखे केमाउंट रही हालोजेन जब तुम पाखे एक्सेस अमाउंट रही है रिएक्शन आम आगे प्रोसीड कराया हालोजेन तुम पाखे लेस अमाउंट रही रिएक्शन आम ये बंद करदे गोटे हाइड्रोजन रिप्लेस है क्लोरीन है काम खत्म बुझेगा जो बर्तमान आम पाखे हालोजन जब एक्सेस अमाउंट रही तो रिएक्शन आगे प्रोसीड कर रिएक्शन आगे प्रोसीड करमी रिएक्शन प्रोसीड कर ना आम आउ गए क्लोरीन देदेव तो क्लोरीन आउ गए फर्दर देने इन प्रेजेन्स अफ सनलैट सनलैट को लिखा जाए एच न्यू आकार डिफ्यूज सनलैट जो लिखुस एच न्यू आकार न्यू मैंने एच न्यू मैंने हूँ कौन फोटोन फोटोन टाक भी सनलैट आकार भी रिप्रेजेंट सनलैट रिप्रेजेंटेशन टाइम फोटोन आकार जाए बुझेगा तो ये क्लोरीन डिफ्यूज सनलैट लिख पार एच न्यू लिख पार्टी किसी असुविधा नहीं तो बर्तमान ये है क्लोरीन ये क्लोरीन ये एच सी एल सहित धर कौन हम ना पलैब माइनस एच सी एल तो बर्तमान ए हाइड्रोजेन बदल में किए आसी लगे ना क्लोरीन आसी लगे तो ये है एच ये है सी ये है सी एल ये है सी एल एटा एच बा मुझ या ना लिख पारि यार फर्मूला लिख पारि सी एच रो टू सी एल टू ये है गोटे क्लोरीन लगे क्लोरोमिथेन ये जोड़े क्लोरीन लगे दैट इज है डाइक्लोरोमिथेन कौन बनीगला डाइक्लोरोमिथेन कौन बनला डाइक्लोरोमिथेन बुझेगा सेमती पुणी जी आम आउ गोटे क्लोरीन दे दबा धर ये आम आहरी क्लोरीन देदे पुणी क्लोरीन देदे सी एल सी एल या पुणी सनलैट देदे पुणी हो माइनस एस सी एल कमी ना ये गोटे हाइड्रोजेन ये गोटे क्लोरीन ये माइनस एस सी एल पड़े बुझे ना बुझान ये हाइड्रोजेन ये एच सी एल माइनस होगा बर्तन ये क्लोरीन टाइम सी एट लेकिन तो ये जो एच एटा सी एल एटाला सी एल एटाला सी एल दावा फर्मूला पड़े आसो सी एच ए सी एल री जोटा आम कहीपर ट्राइक्लोरोमिथेन कौन कहीपर ट्राइक्लोरोमिथेन बा यार आउ गोटे ना आसे दैट इज हूँ क्लोरोफर्म कौन आसे क्लोरोफर्म ट्राइक्लोरोमिथेन बाला क्लोरोफर्म क्लीयर ना नहीं प्रथम आम कौन कले ना मिथेन ने
मिथेन को आम क्लोरीन दे मिथेन को क्लोरीन दे गोटे हाइड्रोजेन गोटे क्लोरीन एचसीएल पड़ेगा ता बाद बदल में कौन लगेगा आ गए क्लोरीन लगेगा बनला क्लोरोमिथेन रिएक्शन ये स्टप हो तुम पाखे क्लोरीन टा लेस अमाउंट अच्छे जदि तुम पाखे क्लोरीन टा एक्सेस अमाउंट अच्छे बहुत अमाउंट तुम क्लोरीन नहींचो ताहले कौन हम ना रिएक्शन आगे प्रोसीड कर जोटा आम कहते चेन रिएक्शन कारण जपर्त तो सब जगह हाइड्रोजन रिप्लेस नई सेपर्त रिएक्शन चलो तो बर्तन आउ गए क्लोरीन दे आ गए हाइड्रोजन रिप्लेस है तो सी एच टू सी एल टू आउ गए क्लोरीन देवे आ गए हाइड्रोजन रिप्लेस हो सी एच सी एल थ्री तुम कह मुझ आउ गए हाइड्रोजन देवी रिएक्शन उपलब्ध कल देखा जाए नजर तो ये मुझे आउ गए क्लोरीन देदेवी पुणी इंट्रोजेन्स अफ सनलाइट तो ये जो हाइड्रोजन अच्छे ये क्लोरीन सहित पड़े एच सी एल बर्तन जिते थे हूँ हाइड्रोजेन सब जगह कौन है ना क्लोरीन पड़े आसा तो ये जो कंपाउंड आसा यहाँ सी सी एल फोर बा कार्बन टेट्राक्लोराइड बा टेट्राक्लोरोमिथेन प्रोडक्शन हम कौन हो देख ये थी सी एच रोर सी एच फोर जो थी चारिटा हाइड्रोजेन चारिटा का हाइड्रोजेन रिप्लेस हो गला बनला सी सी एल रोर तो सब जगह हाइड्रोजेन बदल में कौन पड़े आसा क्लोरीन पड़े आसा बुझेगा ना बुझेगा तो ये टाइप रिनस तो ये तुम जेकोसी हूँ कौन ना कंपाउंड तुम जब आल्केन नौ से आल्केन को तुम क्लोरीन जो दौ ब्रोमीन दौ जो हालोजेन दौ तुम आग चेक कर एक्सेस अमाउंट रही कि नॉर्मल अमाउंट रही लेस अमाउंट जब एक्सेस देते जिते हाइड्रोजन थी सब जगह हाइड्रोजन रिप्लेस होदल में कौन पड़े आस हालोजेन पड़े आसो जब नॉर्मल लेस अमाउंट रही गोटे हाइड्रोजन रिप्लेस कर तुम प्रोडक्ट बनब बुझेगा तो आम मिथेन नहीं मिथेन रू क्लोरोमिथेन तो मोनो हालो आल्केन बनला डाइक्लोरोमिथेन डाई हालो आल्केन बनला ट्राइक्लोरोमिथेन तमाने पॉलीहालो आल्केन बनला टेट्राक्लोरोमिथेन तमाने पॉलीहालो आल्केन तो आम आल्केन रू मोनोहालो आल्केन भी प्रिपेरेशन करिपरिया पॉलीहालो आल्केन भी प्रिपेरेशन करिपरिया बाय हालोजिनेशन प्रोसेस को प्रोसेस हालोजिनेशन प्रोसेस भावुचे मुझे पूरा क्लीयर कर तुम बुझे पार्थिवी जदि मुझे तुम बुझे पार्छी है तुम बुझी पार्छ तो से बहुत बहुत धन्यवाद जहाँ तुम मो कथा बुझी पार्छ मोटू मुझे जहाँ पढ़ुची मैंने तुमको बुझाप सक्षम से मुझे धन्य मन करुच्छा देख भाई मुझे बहुत बुझे सारा पे मोर आते मैंने कौन बुझेबार एमती खिलाफ नहीं मुझे बुझे पारे छः सात वर्ष हो गला मोर पढ़ार तेना अलरेडी मुझे जाची कौट पिला बुझीपर कौट पिला न बुझीपर ठीक अच्छे मुझे जाचे तुम यहाँ बुझी पार्थ जी पूरा माइंडफुली देखु सी अलरेडी मजा लगे जहाँ को मजा लगुच कमेंट एक्चुअली कह कि नहीं सर मजा लगेगा भिडियोटा एक्चुअली बहुत बड़ा मजा लगेगा ठीक अच्छे बर्तमान मुझे कह कथा कि हालोजेनेसन अफ आल्केन जो पचारे हालोजेनेसन अफ आल्केन कौन तो एम तुम देख पार व्वेन आल्केन इज ट्रिटेड विथ हालोजेन व्वेन आल्केन जी तुमको थीरोटिकली भाई लिखा पड़े सी एच एसी थीरोटिकली लिखा पड़े तो लिखो कौन ना व्वेन आल्केन इज ट्रिटेड विथ हालोजेन इन प्रेजेन्स अफ डिफ्यूज सनलैट कतटा पे एपर्त डिफ्यूज सनलैट पाखे रही कौन डिफ्यूज सनलैट कौन डिफ्यूज सनलैट मतलब कौन जो सनलैट जो डायरेक्ट आसूसी डायरेक्ट सनलैट न होकर केवल यूवी लाइट पका जाए तो से डिफ्यूजन द्वारा यूवी लाइट बाहर करदे आउ सब जगह सनलैट मैंने धन्य गोटे लाइट टाइम तो आसो तो ये गोटे पेपर की जहाँ थोदे जी कौन करना अलग सब लाइट को ब्लक करदेव केवल यूवी लाइट छाड़ तो से यूवी लाइट प्रेजेन्स हिं ये रिएक्शन कराए तो से लाइट कहते डिफ्यूज सनलैट तुम डायरेक्ट यूवी लाइट भी लिखिपर किसी असुविधा नहीं बुझे कि ना एच न्यू लिखीदे भी किसी असुविधा नहीं कि डायरेक्ट सनलैट के कौटी लिखे ना डायरेक्ट सनलैट सब कोड़ी पाउस हो बुझे आम आगे पढ़िया डायरेक्ट सनलैट पकड़े कमी कोड़ी पाउस हो जाए बुझे पूरा अंगार हो कार्बन ब्लाक बाहर से तेरे सिंपल जिनस कौन डेफिन कौन लिख तुम्हें ना व्वेन आल्केन्स आर ट्रिटेड विथ हालोजेन इन प्रेजेन्स अफ डिफ्यूज सनलैट व्वेन आल्केन्स आर ट्रिटेड विथ हालोजेन इन प्रेजेन्स अफ डिफ्यूज सनलैट देन वन और मोर हाइड्रोजेन आटम या तो गोटे ना बहुत गुट हाइड्रोजेन आटम व्वेन व्वेन आल्केन्स आर ट्रिटेड विथ हालोजेन इन प्रेजेन्स अफ डिफ्यूज सनलैट देन वन और मोर हाइड्रोजेन आटम अफ आल्केन आर रिप्लेस्ड बाय हालोजेन आर रिप्लेस्ड बाय हालोजेन टू प्रोड्यूस मोनोहालो आल्केन और पॉलीहालो आल्केन्स यदि जदि गोटे हाइड्रोजेन रिप्लेस हम तेल बन मोनोहालो आल्केन यदि गोटे अधिक है पॉलीहालो आल्केन बुझेगा तो हालोजेनेशन अफ आल्केन आम यदि क्लोरीन बा ब्रोमीन बा हालोजेन एक्सेस अमाउंट रे नहीं पॉलीहालो आल्केन आसो यदि लेस अमाउंट रही है तो मोनोहालो आल्केन आसो क्लीयर एपर्त किसी डाउट अच्छी नोट्स नोट्स तुमको मिल जाए कौन टेलीग्राम चैनल को पलेब लिंक डिस्क्रिप्शन लिंक अच्छे टेलीग्राम चैनल भाई ना सिंपल टेलीग्राम को पलेब से सर्च मार डीयर सर बरी सर ना कि आराम तुमको मो चेल पल आस चेल को जो भी जॉइन करदेव से तुमको नोट्स मिल जा आगे बढ़िया बर्तमान ये जो रिएक्शन तुम देख लिथेन रू बन हो
क्लोरोमिथेन माने गोटे हाइड्रोजन रिप्लेस कले पुनी जोड़े हाइड्रोजन रिप्लेस करी जोड़े क्लोरीन लगे डाइक्लोरोमिथेन पुनी जोड़े हाइड्रोजन तीन टा हाइड्रोजन रिप्लेस करी ट्राइक्लोरोमिथेन तापर लास्ट टाइम आसले कोठी की ना हमरो कार्बन टेट्रा क्लोराइड पर्यंत बुझल तो एपर्यंत जो जिन तुम देख ल ये जाए हूँ कौन ना आम रिएक्शन देखदेल कि एक्चुअली ये रिएक्शन होती यार मेकानिजम कौन से देखे तो नेक्स्ट टाइम देखा मेकानिजम ये रिएक्शन मेकानिजम कमी आस अच्छा देखो तो ये जो रिएक्शन मेकानिजम आसे जेनरली बहुत जगह रिएक्शन मेकानिजम पढ़ाते हैं तुम तो हूँ तो तुम जगह तुम सर मैंने तुम पढ़े थे हूँ तो न पढ़े थे कि रिएक्शन मेकानिजम तुम पढ़ाई बाध्य करी कहीं रिएक्शन मेकानिजम दरकार आउ ये बहुत सल्व मात्र पाँच मिनट लगे रिएक्शन मेकानिजम बुझाप बहुत इजिली तुम यहाँ बुझीपर ए किसी कष्ट ना बहुत आराम से बुझीपर ये रिएक्शन केमती हुए है देख दुनिया बुरे बचीबु हले कते झड़ा हो देखो नेक्स्ट आस मेकानिज्म तो रिएक्शन मेकानिज्म कौन आस देखो ये जो रिएक्शन मेकानिज्म आसे देख रिएक्शन मेकानिज्म गुड़ाक तुम मन रखा पड़ो कौटे को मेकानिज्म फॉलो होमको यहाँ मन रखा पड़ो बुझल कि यहाँ पर कौन से ट्रिक ना जे तुम भी क्वेश्चन करें कहीं कौ मेकानिज्म भाई रिएक्शन होमें तो सर स्टडी करुँ तो से स्टडी करें कहे ये मेकानिज्म तो तुमको मन रखा पड़ो ए कंपाउंड में ए आड कले ये टाइप मेकानिज्म हुए बोले बुझे कि ये सब जिन तुमको मन रखा पड़ो बारंबार बारंबार जो पढ़ो तो मन रह बुझेगा अच्छा ये आम हालोजेन आड करुचे हालोजिनेशन ऑफ कौन एल्केन तो ये जो केस रे कौन हुए ना फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकानिज्म को मेकानिज्म हुए फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकानिज्म तो प्रथम कथा लिख है कि फास्ट जो मैंने कागज पेन धरी बस फास्ट आगे बारंबार मुंडे बसाओ कि हालोजिनेशन ऑफ एल्केन ये आम पढ़ू हालोजिनेशन ऑफ एल्केन एल्केन रे हालोजिनेशन करूँ हालोजिनेशन ऑफ एल्केन फॉलोज फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकानिज्म Free radical substitution reaction mechanism. Free radical substitution reaction mechanism. तो halogenation of alkene देखो अलग अलग कंपाउंड अलग अलग मेकानिजम हो किंतु पर्टिकुलर ये जो मेकानिजम एथेरे को मेकानिजम फॉलो होजे फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकानिजम आगो मन रखा पड़ो बारंबार मो सहित कहो halogenation of alkene कहो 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 halogenation of alkene हालोजिनेशन ऑफ एल्केन आ गोटे हालोजिनेशन ऑफ एल्केन अच्छे से बारंबार एल्केन कहूँ कहना या पर आम फिर एल्केन से भी हालोजिनेशन कर तो पिला कन्फ्यूजन तो मुझे जहाँ कहूँ कहो हालोजिनेशन ऑफ एल्केन फॉलोज फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकानिज्म फॉलोज फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकानिज्म हालोजिनेशन ऑफ एल्केन फॉलोज फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकानिज्म को मेकानिज्म फॉलो हो ना फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकानिज्म बुझल कि बाको शॉर्टकट लिखा जाए एफएसआर फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकानिज्म बा एफएसआर फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकानिज्म बारंबार मुझे कहूँ कारण तुम जाण ना तुम रिएक्शन मेकानिज्म जो मैंने पढ़ी थे फास्ट में अबाइल रख बारंबार बारंबार जब मो सहित तुम उच्चारण कर कह आराम धीरे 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 तुम हैबिचुएटेड हो हैबिचुएटेड हेल्ले जिनसा बुझे बुझे कि कौ मेकानिज्म फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकानिज्म बुझे देख बाबा ऑर्गेनिक मुझे प्रथम कही प्रतिश्रुति जहाँ पढ़े तुम से मन रख प्रैक्टिस करिवो ऑर्गेनिक रे राजा राजा बेटा तुम हो जहाँ कह भी तुम शुणवन तुम फेथ रखे टीचर उपर है कि तुम विभिन्न आड़े एपट सपट माइंड टाक फ्लक्चुएट कर किसी लाभ हो बुझे कि मुझे कहूँ मुझे ऑर्गेनिक तुम कोर्स कम्प्लीट करदे दु तीन मस लगे मतलब कोर्स कम्प्लीट करेंगे मुझे प्रति गोटे दुई दिन छड़ा भी तुम भिड छाड़ू तेणु जिनस हो कौन ना तुम्हें सीरीयसली भिड को देखार अच्छे नोट्स को फॉलो करार अच्छे प्राक्ट करार अच्छे बुझे ना आ नोट्स जहाँ लिखाई सब जिनस इंपोर्टां एमती है नोट्स रू भी मुझे सर्ट नोट्स बाहर करी ना जहाँ नोट्स सेटा हो फुल एंड फाइनल ताको पूरा पा करदेव ताको जो भी न बुझेगा सांगे सांगे वीडियो को रिफर कर ऑर्गेनिक रे मुझे तुमको कहूँ जो तुम 28 मार्क क्वेश्चन आसो ग्यारंटेड 28 आस न आस मत पचार बुझे ठीक अच्छे बर्तमान फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकानिज्म
आम कहे कि हालोजेनेसन अफ आल्केन फलोज फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकानिज्म एपर्यंत क्लियर बर्तमान फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकानिज्म कौन देख प्रथम कथा तो किसी पिला पचारे फ्री रेडिकल कौन नुआ जिन शुणु फ्री रेडिकल कौन है टी फास्ट इयर जिन मन पकई दूसरी गोटे को खातार साइड में कौट गोटे लिखिदे कि ऊपर गोटे तले बक्स छोटिया बन लिखिदे देख जिनस कौन ना जी ए बी गोटे बंड अच्छी ए बी बंड जो भांग दीटा वे रे भांगी पारे या तो होमोलाइसिस रे भांग ना हेटेरोलाइसिस रे भांग या तो होमोलाइसिस रे भांग ना हेटेरोलाइसिस रे भांग या तो कौन भांग होमोलाइसिस रे ना भांग हेटेरोलाइसिस रे होमोलाइसिस रे भांग माने होमो मतलब सामान सामान हेटेरो मतलब अलग अलग लाइसिस मान भांग सामान सामान भांग देख जेकोस गोटे बंड बंड मतलब हूँ कौन ना ए गोटे इलेक्ट्रोन दे बी गोटे इलेक्ट्रोन देर सेयारिंग है ए गोटे इलेक्ट्रोन देव बी गोटे इलेक्ट्रोन देव से इलेक्ट्रोन दिज सेयार करेंगे ए भी ए दुटा इलेक्ट्रोन सेयार कर बी भी ए दुज इलेक्ट्रोन सेयार कर द्वारा कोवैलेंट बंड बर्तमान तरह होमोलाइसिस हम पूरा मझुर बंडटा ब्रेक कर इलेक्ट्रोन ता बटे या इलेक्ट्रोन या बटे पूरा मझुर इलेक्ट्रोन ब्रेक कला तेल ए रहा गोटे इलेक्ट्रोन बी रहा गोटे इलेक्ट्रोन ये जो बनला इंटरमीडिएट एटा कहते फ्री रेडिकल फ्री रेडिकल ये सब्सटेंस जो आम नहीं भांगीगला सब्सटेट भांगीगला भांगिकी आमको फ्री रेडिकल इंटरमीडिएट बनी गला इंटरमीडिएट मजे मजे बर्तमान प्रोडक्ट बन यापे आस्ते आस्ते रिएजन लगे प्रोडक्ट बन बुझे ना धीरे धीरे क्लास जितने आगे बढ़ बढ़ बुझे बर्तमान ए बी जो ये भी इलेक्ट्रोन देता ये भी इलेक्ट्रोन देता बर्तमान हेट्रोलाइसिस कौन ना जहाँ सौ इलेक्ट्रोन ही पड़ा बोले बंड भांग भाई धोखा बंड भांगा मानने संस्था भांगा मैंने जहाँ सब नहीं फलो कर ये बी कौन कला सब संस्था फलो कर चलिया टोटाल सब नहीं पड़ा बर्तमान बी निजर इलेक्ट्रोन तो नहीं ना बी ए ए रही इलेक्ट्रोन नहीं पड़ा ये सब टोटाल नहीं पड़े ना मझे मजा किसी बंड भांगे तो संस्था भांग से नहीं चलिएगा बंड भांग से चलिएगा बर्तमान बी निजर इलेक्ट्रोन तो ना ए रोटे एक्सट्रा इलेक्ट्रोन नहीं गाला बी गोटे एक्सट्रा इलेक्ट्रोन नहीं पड़ेगा तो बी उपर आस माइनस बर्तमान ए पाखु इलेक्ट्रोन पड़ेगा तो ए उपर आस प्लस तो ये जो ए प्लस आसला दैट इज कैटायन B माइनस आसा दैट इज एनायन जे बर्तमान ये सब कार्बन उपर खेल चलती अरे ऑर्गेनिक कंपाउंड में कार्बन खेल सब चलती है कार्बो कैटायन यहाँ कार्बो एनायन तो इंटरमीडिएट जनरल तीन प्रकार बने जितेबाला भी जेको सब्सट्रेट बंड भांग भाई जितेबाला रिएजेंट तू पकेब रिएजेंट पकेला मैंने सब्सट्रेट बंड भांग बंड भांगे से नुआ रिएजेंट आस लगे बर्तमान नुआ रिएजेंट आस लगे पूर्व बंड तो भांगीगला भांगी इंटरमीडिएट बनो इंटरमीडिएट जितने आस इंटरमीडिएट रिएजेंट लगे प्रोडक्ट बन ये हूँ सिंपल फंडा बुझेगा कि तो बर्तमान जो इंटरमीडिएट बनला तीन टाइम इंटरमीडिएट बनो तीन टाइम इंटरमीडिएट कौन या तो फ्री रेडिकल इंटरमीडिएट बनो या तो कार्बो कैटायन इंटरमीडिएट बनो ना कार्बो एनायन इंटरमीडिएट बनो तो तीन प्रकार कार्बो कैटायन कार्बो एनायन फ्री रेडिकल होमोलाइसिस हेले फ्री रेडिकल बनो हेटेरोलाइसिस हेले कार्बो कैटायन बनी पे कार्बो एनायन बनी पे दुटा तो बनो बुझेगा तो बुझेगा फ्री रेडिकल इंटरमीडिएट कौन कार्बो कैटायन इंटरमीडिएट कौन कार्बो एनायन इंटरमीडिएट कौन भाई ये फास्ट इयर बटा रिएक्शन मेकानिज्म मुझे मानि चलो तुम किसी जान से आउे रिमाइंड करते आम जितने जिन दरकार मुझे तुमको कहीं चलो बुझेल कमी ना पूरा एक कहीदे भाई तुम तुम बुझे तुम जानते मुझे बुझे पार्टी सेमती ना तो मुझे डिटेल्स बुझे तुम्हें डिटेल्स बुझा दरकार तुम्हें समय बाहर करो मोबाइल समय बाहर करा दर बिल्कुल देख नजर नजर ठिकाना नजर ठिकाना आम कहे जदि होमोलाइसिस बंडटा पूरा मझुर ब्रेक कर मझुर मतलब फिफ्टी फिफ्टी भाई आम संस्था भांगी दे नौटे पलै तू टेबुल तू टेबुल नहीं जाए मुझे चेयर नहीं मुझे चेयर नहीं पड़ेगी बुझे कि कितु ये जो बंड भांग संस्था भांग ये सब नहीं पड़े खोल कर दे चल जी बुझे ना ये हूँ आम कौ संस्था जो आम ये वाला चिटफंड सब नहीं जे खोल कर दे चलिए बुझे बी सब नहीं चलेगा बी उपर एक्सट्रा इलेक्ट्रोन बी माइनस या पाखे किसी नहीं या पर प्लस ये हेट्रोलाइटिक बंड क्लीवेज है होमोलाइटिक बंड क्लीवेज ये बन फ्री रेडिकल ये बन कार्बो काटा एंड कार्बो एनायन ये जाए क्लियर क्लियर होमोलाइसिस फ्री रेडिकल हेट्रोलाइसिस रे कैटायन आने क्लियर ये दरकार आ बेस दरकार अच्छा बर्तमान आम मेकानिज्म को पलैस फास्ट जी दरकार थी मुझे कहदेली बर्तमान आम मेकानिज्म को पलैस आमर है फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकानिज्म हालोजेनेशन ऑफ आल्केन बारंबार मुझे टर्म टाइम तुमको कहूँ हालोजेनेशन ऑफ आल्केन फॉलोज फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकानिज्म कहो मुझे कह हालोजेनेशन ऑफ आल्केन फॉलोज फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकानिज्म खत्म बर्तन पलैस
फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकानिजम जो हम जेनरली तीन टा स्टेप रु हुए है जेनरली तीन टा स्टेप रु हम प्रथम आसो स्टेप वन स्टेप वन टा कह जाए चेन इनिशिएशन स्टेप कौन कह जाए चेन इनिशिएशन स्टेप प्रथम स्टेप जो आसो चेन इनिशिएशन कारण भाई चेन रिएक्शन ना आम कह हालोजन बहुत मतलब नून चेन चलो ना तो चेन रिएक्शन तो सीपाई प्रथम स्टेप कहते चेन ये आगे चेन टाक इनिसीएट कर चेन इनिशिएशन स्टेप कौन हम ना आम नहीं क्लोरीन ना तो ब्रोमीन जहाँ नहीं तो क्लोरीन नहीं मिथेन क्लोरीन आर से नहीं बुझे दूस तो क्लोरीन आम नहींचे आम दे सनलाइट डिफ्यूज सनलाइट बर्तमान देने कौन हम ना ये होमोलाइसिस हम कौन हम होमोलाइसिस बुझेगा होमोलाइसिस तो मुझे बंडटा कौन हम ना मझे ब्रेक कर भाई ये गोटे इलेक्ट्रोन देता ये गोटे इलेक्ट्रोन देता बर्तमान मझे देते बंड भांगा क्लोरीन सीता इलेक्ट्रोन नहीं जाए आउ गोटे क्लोरीन सीता इलेक्ट्रोन तो दुटा क्लोरीन फ्री रेडिकल बन तो ये जो क्लोरीन दुटा बनवे ये कौ आकार बनवे फ्री रेडिकल आकार बन तो टू क्लोरीन फ्री रेडिकल आम बनी गला ए जाए क्लीयर अरे जाए क्लीयर ना क्लीयर सला नेक्स्ट बर्तमान चेन इनिशिएशन स्टेप सेकेंड स्टेप जो आसमर स्टेप टू दैट इज आसला चेन प्रोपागेशन स्टेप चेन प्रोपागेशन स्टेप चेन इनिशिएशन स्टेप आम आस चेन प्रोपागेशन स्टेप चेन प्रोपागेशन स्टेप कौन हम देख चेन प्रोपागेशन स्टेप कौन हम ना ये फ्री रेडिकल आसे ये नुआ नुआ नॉर्मल मॉलिक्यूल सहित रिएक्शन करी नुआ नुआ फ्री रेडिकल बने ये जो फ्री रेडिकल आसे ये नॉर्मल मॉलिक्यूल गुड़ा सहित रिएक्शन करी फ्री रेडिकल बने तो बर्तमान क्लोरीन फ्री रेडिकल जीव जाकि रिएक्शन करो क्या सहित ना मिथेन सहित क्रिया आम मेन रिएक्शन मिथेन सहित क्लोरीन आड होता भाई मेन रिएक्शन देख सी एच फोर प्लस सी एल टू बनला सी एच थ्री सी एल प्लस एच सी एल मुझे यहाँ बुझाऊँ केमी है तो मो पाखे क्लोरीन फ्री क्लोरीन जो थी से आगे बंड भांगा क्लोरीन फ्री रेडिकल बनला बर्तमान क्लोरीन फ्री रेडिकल जीव मिथेन सहित रिएक्शन कर देख मुला गोटे कंटर नहीं गली बहे क्लोरीन पकड़ी बहे मिथेन पकड़ी तो आगे कौन होना क्लोरीन भांग क्लोरीन भांग क्लोरीन भांगिकी फ्री रेडिकल बनली देख एक तो सब जगह क्लोरीन भांगी जीवन किसी क्लोरीन भांगा धर मो पाखे पांच लक्ष क्लोरीन बनी देते पांच दस हजार भांगे पांच दस हजार जो भांगे से जो क्लोरीन फ्री रेडिकल बनला से पांच हजार क्लोरीन फ्री रेडिकल आसिक क्या सहित रिएक्शन कले मिथेन सहित रिएक्शन कले जो मिथेन पाखु आसे मिथेन रिन सब जी मिथेन स्ट्रक्चर को मार्क कर ये सी एच रो फोर ये चार हाइड्रोजेन अच्छे क्लोरीन फ्री रेडिकल आसो तो क्लोरीन फ्री रेडिकल आसो या रिएजेंट प्रेजेंस बंडटा भांग तो एथे भी बंड भांग भाई ये होमोलाइसिस तो सब खेल चलती तो ये होमोलाइसिस है ये भी होमोलाइसिस होमोलाइसिस है बंडटा एक भांग ते गोटे इलेक्ट्रोन रखे तार ये इलेक्ट्रोन तार नहीं पड़ा तो बंडटा एक भांग ये है एच फ्री रेडिकल ये क्लोरीन फ्री रेडिकल एच फ्री रेडिकल क्लोरीन फ्री रेडिकल मिसिक एच सी एल बनईदे बाकी ये बनला हूँ कौन सी एच थ्री उपर फ्री रेडिकल एजाए बुझिपाल एजाए बुझिपाल ना बुझ पाइल मुँह कौन कहली ना क्लोरीन नहीं थी क्लोरीन को जो सनलाइट दे इन प्रेजेन्स अफ होमोलाइसिस सनलाइट देली से कौन है ना होमोलाइसिस होमोलाइसिस बंडटा पूरा मझे ब्रेक कला फिफ्टी फिफ्टी देते बंड ब्रेक कर क्लोरीन फ्री रेडिकल बनी जीव है कि तुम्हें आगे ये कहें जोड़े क्लोरीन फ्री रेडिकल बाहर ये गोटे लगेगा आउ कौन गला मूर्ख हजार हजार लक्ष लोक क्लोरीन फ्री रेडिकल बाहर अर्गानिक रिएक्शन बालान्स क्रेटान्स मेन हूँ रिएक्शन कौन कौटी है देखो तो ये भाई जोड़े क्लोरीन फ्री रेडिकल बाहर कहीं पचार गोटे कौन लगे तो बर्तन ये क्लोरीन फ्री रेडिकल गला तुम ये जोड़े क्लोरीन गला गोटे कड़ा आउ कड़े भाई एम बारंबार ये गोटे क्लोरीन ये आसा से आउ गोटे क्लोरीन भी यहाँ रिएक्शन करेंगे लक्ष लक्ष क्लोरीन थे जमीन रिएक्शन कर चलते फ्री रेडिकल आ मूर्ख भाई पचारे जोड़े थी ये गोटे कहीं लगेगा आउ गोटे कड़ा ये तो जी ये क्वेश्चन पचारे से संपूर्ण मूर्ख भाई सिंपल क्वेश्चन मूर्ख बुझेगा कि से मूर्ख मूर्ख जो मूर्खाणी से छाड़ दिया सेकेंड इयर होगा तुम आउ तुम फास्ट इयर नहीं आ मत पचारे जो दुटा था गोटे गोटे रखा आउ कड़ा गला रुख लक्ष लक्ष क्लोरीन फ्री रेडिकल बाहर थी सरी देख किसी था पचारती क्लास मुंडा खराब होती से आगे ही तुमको कहीदेली तो माइंड तो दिमाग एक्चुअली दुटा बाहर मास्टर गोटे लिखला आउ कड़े गला तुम भाव दुनिया सर्वश्रेष्ठ से तुम्हें ना कि चेंज कर निजी परिश्रम कर ना जीवन किसी भी करें बर्तमान देख तो क्लोरीन फ्री रेडिकल गला मिथेन सहित रिएक्शन कला बर्तमान ये है एच फ्री रेडिकल ये क्लोरीन फ्री रेडिकल ये एचसीएल पड़े जो ये जीव आपको भितर होमोलाइसिस हम ये होमोलाइसिस एच फ्री रेडिकल क्लोरीन फ्री रेडिकल एचसीएल पड़ेगा ये बनला मिथाइल फ्री रेडिकल तो मिथाइल फ्री रेडिकल बनीगला बर्तमान ये जो मिथाइल फ्री रेडिकल अच्छी
ये मिथाइल फ्री रेडिकल जीव कहा पाखकू ना नॉर्मल क्लोरीन मॉलिक्यूल पाखकू पड़ेगो तमे को क्लोरीन तो भांगी गेला मूर्ख 5 लाख 10 लाख क्लोरीन मॉलिक्यूल थिले सेतरु 5000 खंड भांगी थिवे ना इनिशियली सॉरी रिएक्शन साइमल्टेनियसली एंत नै जे अपेक्षा करियो मिथेन सब क्लोरीन भांगी सारु मु रिएक्शन करे ना क्लोरीन जते बळ भांगिया स्टार्ट हो 5-10000 मॉलिक्यूल एकातर भांगी छि आउरी बहुत उठि थिबे से भांगु थिबे वर्तमान जो 5000 भांगिले से माने मिथेन सते रिएक्शन करले वर्तमान आंकर भांगिया चालथिबो माने कंटीन्यूअस साइमल्टेनियस प्रोसेस चले एंत नै जे गोटे स्टेप चेन इनिशिएशन स्टेप सहिला पर चेन प्रोपागेशन आरंभ हो कि चेन प्रोपागेशन सरला पर चेन टर्मिनेशन से नो साइमल्टेनियस चले तो किसी क्लोरीन मॉलिक्यूल भांगी गला उरे खंडे क्लोरीन मॉलिक्यूल थिबो जे भांगे तो अपेक्षा करते भांगिया पे बिल्कुल हला कि तो सेतरु कोन आवा ना जो मिथाइल फ्री रेडिकल बनिला ये मिथाइल फ्री रेडिकल जीवो किसी क्लोरीन मॉलिक्यूल जो बोलथे ताके सते जे माड़ होइ जीवो बदन क्लोरीन मॉलिक्यूल बॉन्ड भांगिबो ये हला क्लोरीन मिथाइल फ्री रेडिकल वाला मिथाइल फ्री रेडिकल आंको भीतर तले बॉन्ड भांगिबो ये बनेबो क्लोरीन फ्री रेडिकल ये बनेबो क्लोरीन फ्री रेडिकल मिथाइल फ्री रेडिकल क्लोरीन फ्री रेडिकल मिसे जेबे बनेबे CH3Cl तले बाकी रह जेबो कि क्लोरीन फ्री रेडिकल ए जाय बुझेला अरे ए जाय बुझ पाइलो ना ए जाय बुझ पाइलो मु कहली प्रथम स्टेप ता हला चेन इनिशिएशन स्टेप प्रथम स्टेप हला हमरो चेन इनिशिएशन स्टेप रे कोन हला ना क्लोरीन मॉलिक्यूल जो आमे नैथिले ताको तले आमे सनलाइट देले डिफ्यूज सनलाइट सेतरे होमोलाइटिक क्लीवेज हबो वा होमोलाइसिस हबो बॉन्ड टाइम रे मझर ब्रेक करबो गोटे फ्री इलेक्ट्रॉन सी नै गिजबो गोटे फ्री इलेक्ट्रॉन ये नै जिवो त बनिबो फ्री रेडिकल कोन बनिबो फ्री रेडिकल नेक्स्ट आसीबो चेन प्रोपागेशन स्टेप चेन प्रोपागेशन स्टेप रे कोन हला चेन प्रोपागेशन स्टेप रे कोन हला नै जो क्लोरीन फ्री रेडिकल गला सी जाय कि मिथेन मॉलिक्यूल बा न्यूट्रल मॉलिक्यूल सते रिएक्शन करजो प्रोपागेशन स्टेप रे से हुए गोटे फ्री रेडिकल आ गोटे फ्री रेडिकल प्रिपरेशन करबो देखो क्लोरीन फ्री रेडिकल गला मिथाइल फ्री रेडिकल बनेला मिथाइल फ्री रेडिकल गला क्लोरीन गोटे फ्री रेडिकल आ गोटे फ्री रेडिकल फॉर्मेशन करुछ से टाइप रो प्रोसेस को कहंती चेन प्रोपागेशन स्टेप कोन कहंती चेन प्रोपागेशन स्टेप बुझलोस्ती तो वर्तमान क्लोरीन फ्री रेडिकल गला मिथाइल फ्री रेडिकल बनेबो केमती ना क्लोरीन फ्री रेडिकल मिथेन सते रिएक्शन करबो एथ्रु गोटे हाइड्रोजन फ्री रेडिकल से मिसि HCl बने दबो बाकी ए रे जो CH3 फ्री रेडिकल CH3 फ्री रेडिकल जीवो बुलथे क्लोरीन गुडे खने क्लोरीन सते रिएक्शन करबो एथ्रु गोटे क्लोरीन फ्री रेडिकल तासर मिसि बनेबो CH3Cl बनेबो क्लोरीन फ्री रेडिकल तमे के बता हमर तो CH3Cl बनि गेला कि बन तो गला CH3Cl आहुरी भी बहुत गोटे मिथाइल फ्री रेडिकल क्लोरीन फ्री रेडिकल अछि तो ए माने कोन हेबे ना लास्ट को परस्पर सते मिसिबे जे परस्पर मिसिया पूर्वरु कोन जे ए जो दीटा स्टेप आसिला ये दीरा स्टेप बारंबार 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 हम दीज आर रिपीटेटिव स्टेप्स मतलब ये बारंबार रिपीटेशन हम रिपीटेशन मतलब ये भाई स्टेप हजार थर 2000 थर 50000 थर हम जहाँ बहुत गुड़ा मॉलिक्यूल एथ्र 50 लाख मॉलिक्यूल बनीजे एथ्रु 50 लाख मॉलिक्यूल बनीजे तो एथ्रु प्रबल लेखा मॉलिक्यूल जो बनीगल क्लोर मैंने मिथाइल फ्री रेडिकल बनेगा क्लोरीन फ्री रेडिकल बनेगा बारंबार बारंबार थे स्टेप बारंबार बारंबार कंटिन्यू हम रिपीटेशन हम रिपीटेशन हम रिपीटेशन हम तो बहुत गुड़े फ्री रेडिकल ये बनी बहुत फ्री रेडिकल ये बनी तो लास्ट को कौन करा ना एम तेल रिएक्शन देखिए आउ ना ही किसी गई लास्ट को ये फ्री रेडिकल परस्पर सहित बर्तन जोड़ी है तो लास्ट को स्टेप थ्री तो स्टेप थ्री में कौन हम ना रिएक्शन खत्म हम टर्मिनेट हम से कहते चेन टर्मिनेशन स्टेप तो फास्ट आसला चेन इनिशिएशन स्टेप आसला चेन प्रोपागेशन स्टेप लास्ट स्टेप आसला कौन ना चेन टर्मिनेशन स्टेप चेन टर्मिनेशन स्टेप रे जेते सब फ्री रेडिकल थिबे सब मिसिबे CH3 फ्री रेडिकल क्लोरीन फ्री रेडिकल मिसे दबा बनेबो CH3Cl बुझेला सेंती क्लोरीन फ्री रेडिकल भी मिसि परिबे बनेबे Cl रो टू सेंती मिथाइल फ्री रेडिकल भी मिसि जिबे बनेबो होची CH3CH3 क्लियर अरे क्लियर ना क्लियर जेते सब फ्री रेडिकल थिले आमे कोन कहले सब जगह फ्री रेडिकल को मिसे देले मिथाइल फ्री रेडिकल क्लोरीन फ्री रेडिकल मिसेला CH3Cl तमे क्लोरीन फ्री रेडिकल से भी तांकरे भाई मिसे माने कोन ई सब मनसा करी बोलथियो आंको भीतर कोलिजन हाले माने सन जुडी जे तो क्लोरीन क्लोरीन जदी फ्री रेडिकल माडा हो गेले तो से माने मिसी क्लोरीन मॉलिक्यूल बने दे परिवे मिथाइल मिथाइल फ्री रेडिकल जदी माडा हो गेला तो से माने मिसी की इथेन भी बने दे परिवे तो ये साइड प्रोडक्ट आखर जन तेले बने जीवो तो मेन हमर पोजीशन तेले की मिथाइल फ्री रेडिकल केनते बने तो मिथाइल फ्री रेडिकल ए टाइप रो मेथड रे बने बुझेला ना बुझेले ना उधर बुझे देख आउर कौच भलसे बुझ है फास्ट है चेन इनिशिएशन स्टेप क्लोरीन फ्री रेडिकल बनिबो केमिति ना क्लोरीन मॉलिक्यूल जेतेबेले सनलाइट प्रेजेंस रे आसीबो होमोलाइसिस हेजिबो क्लोरीन फ्री रेडिकल बनिगला बर्तन चेन प्रोपागेशन स्टेप रे क्लोरीन फ्री रेडिकल आसीबो मिथेन सते रिएक्शन करिबो मिथाइल फ्री रेडिकल बनेदला मिथाइल फ्री रेडिकल जीवो क्लोरीन सते रिएक्शन करिबो
क्लोरीन फ्री रेडिकल बने देला बर्तन ये स्टेप बारंबार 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 रिपीटेशन हेबे रिपीटेशन हेला पारे बहुत रे मिथाइल फ्री रेडिकल बनेला बहुत रे क्लोरीन फ्री रेडिकल बनेला बर्तन लास्ट सब जा फ्री रेडिकल मिसे दो CH3 फ्री रेडिकल क्लोरीन फ्री रेडिकल से मिथाइल क्लोरोमीथेन क्लोरीन फ्री रेडिकल क्लोरीन फ्री रेडिकल मिसे क्लोरीन मिथाइल फ्री रेडिकल मिथाइल फ्री रेडिकल से CH3 CH3 तो मेन थिला हमरो ये रिएक्शन केमित हो CH4 Cl2 CH3 Cl आ HCl किंतु बोलला CH4 Cl2 इसी की मिसी की CH3 Cl आ HCl केमित बोलला भाई केमित बोलला ना क्लोरीन आगो भांगिला क्लोरीन फ्री रेडिकल बनेला क्लोरीन फ्री रेडिकल गला एथ्रू हाइड्रोजन हटेला देखो CH3 फ्री रेडिकल बनेला क्लोरीन फ्री रेडिकल गला एथ्रू हाइड्रोजन फ्री रेडिकल को लेके पड़ेला HCl तो CH3 फ्री रेडिकल बर्तन CH3 फ्री रेडिकल जगह रे आसी के लगेला क्लोरीन लगेला तो बनला CH3 Cl सेतिबे हमें कोचे फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकैनिज्म फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकैनिज्म रो मतलब होचे कोन ना भाई क्लोरीन फ्री रेडिकल आसेला इटु जो हाइड्रोजन को हटेला हाइड्रोजन फ्री रेडिकल को हटेला तो गोटे फ्री रेडिकल आ गोटे फ्री रेडिकल को हटेला हटेला माने सब्स्टिट्यूट कला ता जगह रे मु बसी होली तो सेतिबे कोचें फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकैनिज्म हो कोचें फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकैनिज्म तो फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकैनिज्म का रीजन होचे कोन ना ये क्लोरीन फ्री रेडिकल जाउची हाइड्रोजन फ्री रेडिकल को हटौच मिथेन रो हाइड्रोजन फ्री रेडिकल को हटे देला मिथाइल फ्री रेडिकल बनेला ता पर जे सेट से लागी गला मुझे लागी सेति पे कोचे हमें फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन मेकैनिज्म क्लियर भाई गोटे हाइड्रोजन हटि केम थिला तमे कहो दिटा हाइड्रोजन हटो सेम दिटो ए वाला रिएक्शन तुम करबो तीनटा चारटा जते हाइड्रोजन से हटे परियो मेकैनिज्म ई वाले गोटे टाइप मते लागो जे तुम बुझि करथे बोली ना आउ कोन डाउट रे जदि कोई डाउट अच्छे वीडियो को पछु चल है कि पछु जाइक आउ थे देखिए क्लियर क्लियर ना क्लियर को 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 बुझेला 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 मत लगुच बुझ पार आगो बढ़िया कौन कौन आगो बढ़िया देखो ये तो छोटिया क्वेश्चन देखो ये मेकानिज्म परीक्षा पचार कि नहीं जानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कौन आस मुझे गोटे बढ़िया क्वेश्चन प्राय समस्ते पचारती बहुत गुड एंट्रान्स भी क्वेश्चन आसटिया क्वेश्चन टे ये मेकानिज्म बेस कि मेकानिज्म नुहे मेकानिज्म बेस क्वेश्चन कौन तुम जानपर गोटे क्वेश्चन आसे व्हिच ऑफ द फॉलोइंग देखो ऑप्शन मु दोसी ऑप्शन तुम देला ए बी गिव्स ए फ्री रेडिकल प्लस बी फ्री रेडिकल सेकंड ऑप्शन ए फ्री रेडिकल प्लस बी फ्री रेडिकल गिव्स ए बी थर्ड ऑप्शन ए बी प्लस सी फ्री रेडिकल इज इक्वल टू ए सी प्लस बी फ्री रेडिकल फोर्थ ऑप्शन नो क्वेश्चन इट इज सेम व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज अ चेन प्रोपेगेशन स्टेप बहुत माने इंपोर्टेंट क्वेश्चन प्राय बहुत गुडा एंट्रेंस राशि बोर्ड वाला के भल पाती पकाती परीक्षा सीबीएसई बोर्ड रे भी क्वेश्चन आसे सीसीएसई बोर्ड रे भी क्वेश्चन आसे सिंपल क्वेश्चन व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज अ चेन प्रोपेगेशन स्टेप आको तो को स्टेप टा चेन प्रोपेगेशन स्टेप को स्टेप कोडा ए बी सी माने आई डबल आई ट्रिपल आई भी तो नॉन दे देला आको तो कोडा चेन प्रोपेगेशन स्टेप माने बगा चेन इनिशिएशन स्टेप रे गोटे नॉर्मल मॉलिक्यूल भांगुथला फ्री रेडिकल बनउथला नॉर्मल मॉलिक्यूल भांगुथला फ्री रेडिकल फॉर्मेशन करी तुम दउथला चेन प्रोपेगेशन स्टेप रे गोटे न्यू नॉर्मल मॉलिक्यूल आ गोटे फ्री रेडिकल से रिएक्शन करथला आ गोटे फ्री रेडिकल बनउथला माने फ्री रेडिकल बने गोटे फ्री रेडिकल होथला आ गोटे फ्री रेडिकल बनउथला सेटा हो चेन प्रोपेगेशन से चेन फॉर्मेशन सोजा फ्री रेडिकल मसे न्यूट्रल मॉलिक्यूल बने दउथला चेन इनिशिएशन रे न्यूट्रल मॉलिक्यूल फ्री रेडिकल बनउथला चेन टर्मिनेशन रे बिल्कुल उल्टा फ्री रेडिकल मिसिक न्यूट्रल मॉलिक्यूल बनउथे चेन प्रोपेगेशन रे कोन माने गोटे फ्री रेडिकल आ गोटे फ्री रेडिकल बनेबो चेन प्रोपेगेशन रे कोन हो गोटे फ्री रेडिकल आ गोटे फ्री रेडिकल बनेबो तो देखो एटी मार्क करो एटा ए बी बनेला ए फ्री रेडिकल बी एटा तो चेन इनिशिएशन पड़ेला ए डो ए फ्री रेडिकल बी फ्री रेडिकल मिसिला ए बी बनेला एटा तो चेन टर्मिनेशन ने पड़ेला एटा मार्क करो गोटे फ्री रेडिकल अछि से बनेला बी फ्री रेडिकल सी फ्री रेडिकल बनेला कोन बी फ्री रेडिकल तमन इटा हे गेला कोन चेन प्रोपेगेशन स्टेप त आंसर तुमरे इटा सिंपल क्वेश्चन ये परीक्षा आसी बहुत तरह परीक्षा आसी बुझेला डिटो ए टाइप रो क्वेश्चन बहुत तरह परीक्षा आसी एग्जाम रे आसे ए बी जगह रे एक्स वाई कर देव नले पी क्यू कर देव बुझेला ना बुझेला सिंपल क्वेश्चन जदी गोटे
ফ্রি রাডিকাল আউ গোটে ফ্রি রাডিকাল বনাইব তাহলে সেটা হচ্ছে তোমার চেইন প্রোপাগেশন স্টেপ। গোটে নিউট্রাল মলিকুল ভাঙ্গি কি ফ্রি রাডিকাল বনাইব তাহলে সেটা হচ্ছে তোমার চেইন ইনিশিয়েশন স্টেপ। ফ্রি রাডিকাল মিশিকি নিউট্রাল মলিকুল বনাইব দ্যাট ইজ হেলা চেইন টার্মিনেশন স্টেপ। বুঝলা? ইজ ইট ক্লিয়ার? যদি ক্লিয়ার তাহলে গোটে দয়া করে লাইক করে দিও। সাংসাথী মানুষ সব কোজ না নেবে ভিডিও দেখা পাই বিদ্যারণ বিদ্যারণ পকাই দেবি তোমার সতরে পাঠ হবনি যে ফেল হয়েছ সব সাংসাথী মানুষ সেয়ার কর ভিডিও সেমানে জানো তুমি খালি পাঠ পড়িও না কোন সমস্ত জানবে না নি ফেসবুক অছি হোয়াটসঅ্যাপ অছি ইনস্টাগ্রাম অছি সব আড়ে শেয়ার কর ভাই কি বুঝি হচ্ছি সারা ভিডিও জানি হচ্ছি দেখো বুঝো অর্গানিক জানো হ্যাঁ ঠিক আছে দেখো কেতটা কোশ্চেন আমি দেবা কোশ্চেন রু এই যে জিনিস আমি পড়লে এর কিছু কনসেপ্ট আমরা আহুরি ক্লিয়ার হব। দেখ তোম দেলা মিথেন সিএইচ র ফোর মতে গেলা সিএইচ ফোর কু মু ক্লোরিন অ্যাড করলি ইন প্রেজেন্স অফ সানলাইট। দেখ আমি কিছু তলে ন দেছি তো আমি ওভিয়াসলি মনো হালো কম্পাউন্ড বনে গোটে হালোজেন লগে দেব বুঝলে কি তো এতে ক্লোরিন যাব এতে গোটে এইচ হটেব সিএস থ্রি সিএল আমি গেলে ফ্রি রাডিকাল সবস্টিটিউশন হয় এতে ক্লোরিন ফ্রি রাডিকাল হাইড্রোজেন ফ্রি রাডিকাল তাহলে তো আমি গেলে তো বুঝে গেলেন তুমি তো ইয়ে হলা ক্লোরো মিথেন কোন বললা ক্লোরো মিথেন তার সাথে এসএল বাড়ু এসএল তো বুঝে বর্তমান সে কথা কি ক্লোরো মিথেন কেতবেলে বানিব ইয়ে সব বড়িয়ার কেতবেলে আসে না যদি এইটা আমার কোথায় আছে এক্সেস বা মু পেপার এই এক্সেস রে থাও বা অর ইয়ে লেস রে থাও একা কথা মিথেন যদি এক্সেস রে আছে তাহলে বি ক্লোরো মিথেন বানিব বা ইয়েদের লেস আমাউন্ট হচ্ছে তাহলে বি ক্লোরোমিথেন বনিব যদি ইয়ার তোমাকে গুড ইল্ড দরকার বহুত আমাউন্টর তোমাকে দরকার আই হলে বহুত আমাউন্টর তোমাকে ক্লোরোমিথেন দরকার তো ভাই ইয়া তো মিথেন এক্সেস রে নিজো নলে ক্লোরিন লেস রে নিজো দুইটা ভিতর কোটে ইয়ে নলে অর ইয়ে মু কবি মোর মিথেন আছে তাকো মু ক্লোরিন দেলি লেস রে লিখি দেলি তো কোন আসিব না ভাই ক্লোরোমিথেন CH3Cl কারণ ক্লোরিন গো অল্প আছে তো গোটিয়ে হাইড্রোজেন রিপ্লেস হবো বা হাইড্রোজেন ফ্রি রাডিকাল রিপ্লেস হবো তা বদলে ক্লোরিন ফ্রি রাডিকাল লাগি যাব মু এমতি লিখিবি CHO4 প্লাস ক্লোরিন ইন প্রেজেন্স অফ ডিফিউজ সানলাইট এইটা দেবি এক্সেস রে ভাই একা কথা CH3Cl প্রোডাক্ট আসিব বুঝি পারছ না বুঝি পারল ধর মু লিখিলি মিথেন তাকু ক্লোরিন দেলি বর্তন একু এক্সেস লিখি দেলি সেই ডিফিউজ সানলাইট বা এইচএনও আমি দেইছে ক্লোরিন বর্তমান মধ্যে এক্সেস রে লিখি দেউছি তা মানে যেতে হাইড্রোজেন আছে সব জায়গা হাইড্রোজেন রিপ্লেস হবে তা বদলে কোন লাগি যাব ক্লোরিন লাগি যাব যেতে হাইড্রোজেন আছে সব জায়গা হাইড্রোজেন রিপ্লেস হবে তা বদলে আমি কোন লাগি ক্লোরিন লাগি তো চারটা হাইড্রোজেন আছে চারটা হাইড্রোজেন রিপ্লেস হবে তা বদলে ক্লোরিন লাগি CCl4 বনিব কার্বন টেট্রা ক্লোরাইড কোন বনিব কার্বন টেট্রা ক্লোরাইড বুঝলা বর্তমান এক এমি দেই করতাম তা CH4 প্লাস ক্লোরিন এক মো দেইতাম তা কি এইচ নিউ এটি আউট জিনিস লিখতাম এয়ার বা অক্সিজেন পিলাটি কনফ্যুজন হচ্ছে স্যার এয়ার আর অক্সিজেন মানে কোন এয়ার আর অক্সিজেন মানে কিছু নু তা মানে ইনডাইরেক্টলি শুধু হয়েছে ক্লোরিন তোমাকে লেস ভাই ক্লোরিনটা গোটে গ্যাস সেতরে সেদি এয়ার পশে দেলা বা অক্সিজেন পশে দেলা তা মানে ক্লোরিন মানে খালি ক্লোরিন গ্যাস তোমাকে দেইনি তো মিশে দে দেলা তা মানে ইনডাইরেক্টলি ক্লোরিন তোমার পাখে কোন আছে কম এর মু কেবল ক্লোরিন দেবি তোম যেন রিয়াকশন হবো ক্লোরিন কু মু গ্যাস অক্সিজেন আর এয়ার সাথে মিশাইকে দেবি তা মানে ইনডাইরেক্টলি তোমার পাখে ক্লোরিন কমি গেলা তোম পাখে ক্লোরিন কম আছে তা মানে ক্লোরিন লেস রে যে রিয়াকশন হতলা আমি সে হবো তাহলে ইনডাইরেক্টলি তুমি কোন দেলা ক্লোরিন লেস ক্লোরিন যদি লেস আমাউন্ট দিয়ে দিতাম মানে CH3Cl CH3Cl এটাই পুরো জিনিস বর্তমান মতে বলতে C2H6 এটা তাহলে ইথেন C2H6 হয়ে গেল কোন ইথেন মতে গেল ইথেন কু ক্লোরিন অ্যাড করে দিই ইন প্রেজেন্স অফ সানলাইট ভাই কিছু মতে এক্সেস ফেক্সেস কি দেই তো মু নরমাল মোনো হালো কম্পাউন্ড বানাই দেবি গুটি হ্যালোজেন হটেইবি মানে গোটে হাইড্রোজেন হটেইবি তার বদলে হ্যালোজেন C2H5Cl লাগে দেবি ক্লোরো ইথেন বর্তমান ধর মু এইকু লিখতাম C2H6 ক্লোরিন আকু ধর সানলাইট দেতাম কিন্তু ক্লোরিন কইতাম মো পাখে কোথায় আছে এক্সেস রে আছে কোথায় আছে এক্সেস রে আছে তো এক্সেস যদি থিব তাহলে সব যাক হাইড্রোজেন হটি যাবে তা বদলে কম পড়ে আসবে ক্লোরিন পড়ে আসবে ছটা হাইড্রোজেন হটিবে তা বদলে ছটা ক্লোরিন পড়ে আসবে বনিব C2Cl6 ইয়ে হলা ইথেন ইয়ে হলা হেক্সা ক্লোরো ইথেন কোন বনিব হেক্সা ক্লোরো ইথেন ইয়ে বনিব হেক্সা ক্লোরো ইথেন হেক্সা ক্লোরো ইথেন কোন বনিব হেক্সা ক্লোরো ইথেন ইয়ে সব বুঝে লাগে
अरे बुझेगा कि नहीं मत कह। देखो सब प्रकार जिते प्रकार भेरिटी फिर तुमको एक कहीदे मिथेन देला तुमको तुमको तो क्लोरीन आड करेला मिथेन को जिते तुमको क्लोरीन आड करेला मिथेन को क्लोरीन आड करेले तुमको पचार भाई मत क्लोरोमिथेन दरकार मत क्लोरोमिथेन मानते गोटे हाइड्रोजेन रिप्लेस होगा बदल में क्लोरीन लगेगा है कि मत क्लोरोमिथेन बनला कौन कले क्लोरोमिथेन मत भलसे मिल ना भाई क्लोरीन टाक कम कारण क्लोरीन जेहतु अधिया नहीं जो भाई सब जगह हाइड्रोजेन रिप्लेस हो ना आउ गोटे एमती कर मिथेन टाक अधिका नहीं जाए दीटा भितर गोटे मिथेन क्लोरीन लेस ने भी क्लोरोमिथेन मिथेन एक्सेस ने भी क्लोरोमिथेन यदि क्लोरीन एक्सेस नहीं जाए कार्बन टेट्राक्लोराइड तब यदि क्लोरीन टाक दौच ता सहित एयर अक्सीजन मिसई दौ भाई एयर अक्सीजन मिसई दे मैंने इंडाइरेक्ट क्लोरीन तुम कमे दल क्लोरीन कमे दे मैंने से सी एस थ्री सेल बन क्लोरोमिथेन बर्तमान मिथेन आम नौते इथेन जब आम ना सेमती इथेन को यदि खाली क्लोरीन दौ लेस अमाउंट्रे तेल क्लोरो इथाइल क्लोरो इथेन बनब क्लोरीन जब एक्सेस अमाउंट रही हेक्सा क्लोरीन सब जगह हाइड्रोजन रिप्लेस होता बदल में कौन लगे क्लोरीन लगे क्लीयर ए जाए क्लीयर ना ना नेक्स्ट आगो बढ़िया देखो नेक्स्ट बर्तमान धर मुझे कहली सी एच र थ्री सी एच र टू सी एच र थ्री एटा प्रोपेन प्रोपेन को मुझे कौन कहली ना क्लोरीन आड कल प्रोपेन को धरने मुझे क्लोरीन आड कल इन प्रेजेंस ऑफ डिफ्यूजन रेट बा एच न्यूज बर्तमान क्लोरीन जो कहली गोटे क्लोरीन तो आड कर इंडायरेक्टली मानी चले भाई मनोहल कमल मत एक्सेस देनी मैंने मुझे कदापि सब जगह हाइड्रोजन रिप्लेस करके क्लोरीन लगे तो ये मोनोहालोजेन डेरिवेटिव बन आलकेन हाइड्रोजन हटिके हालोजेन लगे मोनोहालोजेन डेरिवेटिव परीक्षा ये आसे केतटा मोनोहालोजेन डेरिवेटिव वाला कंपाउंड फॉर्मेशन हो हाउ मेनी नंबर्स ऑफ मोनोहालो कंपाउंड्स विल बी प्रोड्यूस्ड भाई ये केतटा मोनोहालो कंपाउंड बनो ना देखो ये है सी एच थ्री सी एच टू सी एच थ्री ये जो कार्बन ये सही कार्बन ये फास्ट कार्बन इपड़ बोले ये फास्ट कार्बन इपड़ बोले ये फास्ट कार्बन भाई यहाँ 1 डिग्री कार्बन यहाँ भी 1 डिग्री कार्बन यहाँ है 2 डिग्री कार्बन मार्क करो ये जो कार्बन यहाँ 1 डिग्री कार्बन ये जो कार्बन एपट लगी एपटे जो सहित लगी 2 डिग्री कार्बन यहाँ है कौन 1 डिग्री कार्बन मैंने ये जहाँ ये सही कि अलग तो बर्तमान ए हाइड्रोजन को रिप्लेस कर क्लोरीन लगे जहाँ ए हाइड्रोजन को रिप्लेस कर क्लोरीन लगे से कितु यहाँ अलग तुम्हें ये दी प्रकार प्रडक्ट हो गोटे 1 डिग्री हाइड्रोजन रिप्लेस करके क्लोरीन लगे गोटे 2 डिग्री हाइड्रोजन रिप्लेस करके क्लोरीन लगे तो दी प्रकार प्रडक्ट ये बनब दी प्रकार प्रडक्ट कौन बनो जब 1 डिग्री हाइड्रोजन रिप्लेस करके प्रडक्ट बनो तो सी एच थ्री सी एच टू सी एच टू सी एफ गोटे प्रडक्ट ये बनला 2 डिग्री हाइड्रोजन रिप्लेस करके प्रडक्ट बनब सी एच थ्री सी एच एटा सी एल एटा सी एच रो जोड़े प्रडक्ट ये बनला तो परीक्षा पचारे हाउ मेनी नंबर ऑफ मोनोहालोजेन डेरिवेटिव्स आर प्रोड्यूस फ्रॉम प्रोपेन तो केतटा मोनोहालोजेन डेरिवेटिव बनो ना जोड़े मोनोहालोजेन डेरिवेटिव बन गोटे ये गोटे बनबे गोटे गोटे 1 क्लोरो प्रोपेन गोटे बनला हो टू क्लोरो प्रोपेन धर मत पचारा ब्यूटेन अच्छे मो पाखे ब्यूटेन अच्छे सी फोर एच टेन एथेरे जदि मोनोहालोजेन डेरिवेटिव वाला कंपाउंड बनेबे केतटा बनबे तो मोनोहालोजेन डेरिवेटिव वाला कंपाउंड केतटा बनबे देखो ब्यूटेन ए भलिया स्ट्रक्चर ब्यूटेन टा होची कोन ए भलिया स्ट्रक्चर जे ब्यूटेन खाली कौन ये स्ट्रक्चर हो ब्यूटेन चाहिए एमती भी हो एनसीईआरटी क्वेश्चन इंपोर्टेंट पिला बुझीपारे तुम देख मार्क ये सी एच थ्री एटाला सी एच थ्री एटाला सी एच रो टू एटाला सी एच रो टू एटाला सी एच रो थ्री एटाला सी एच थ्री ब्यूटेन ये दुटा स्ट्रक्चर आउ कौन ब्यूटेन स्ट्रक्चर हो ओपन चेन कथ कौन ओपन चेन ये स्ट्रक्चर सी फोर एस टेन ये स्ट्रक्चर आसो या तो ब्यूटेन एन ब्यूटेन ना यहाँ आसो आईसो ब्यूटेन बुझेगा कि बर्तमान ये जो ब्यूटेन आसला ब्यूटेन ने पचारे कि हालोजेन लगे केते प्रकार कंपाउंड पसिबल है केतटा मोनोहालो कंपाउंड पसिबल हो पार आइसोमोर जहाँ कह ये जो परस्पर केतटा मोनोहालो आइसोमोर प्रोड्यूस मोनोहालोजेन कंपाउंड विषय आस परीक्षा आसे फाइंड आउट नंबर ऑफ पॉसिबल आइसोमर बाय हालोजिनेशन ऑफ ब्यूटेन बाय मोनोहालोजिनेशन ऑफ ब्यूटेन यदि हालो ब्यूटेन हालोजिनेशन कराए गोटे लेखा हालोजेन लगे केतटा आइसोमर बनबे तो देखो बर्तन ब्यूटेन ही दी प्रकार ब्यूटेन एमती भी हो ब्यूटेन एमती भी हो थोड़े एच लगे ब्यूटेन टा दी प्रकार ये गोटे ब्यूटेन एमती स्ट्रक्चर ब्यूटेन एमती स्ट्रक्चर बर्तन एटी मार्क कर यहाँ है प्राइमरी कार्बन
ଏଇଟା ହେଲା ପ୍ରାଇମେରୀ କାର୍ବନ, ଏଇ ଯେଉଁ କାର୍ବନଟା ଆସିବ ସେକେଣ୍ଡାରୀ କାର୍ବନ, ଏଇ ଯେଉଁ କାର୍ବନଟା ଆସିବ ସେକେଣ୍ଡାରୀ କାର୍ବନ। ତାମାନେ ଏଠି କେତେ ପ୍ରକାର କାର୍ବନ ଅଛି? ଦୁଇ ପ୍ରକାର। ତାହେଲେ ଏଥିରେ କେତେ ପ୍ରକାର ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନିବ? ନା ଏଥିରେ ତ ଭାଇ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନିବ। ଏଥିରେ ମାର୍କ କର, ଏଇଟା 1 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବନ, ଏଇଟା ବି 1 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବନ, ଏଇଟା 1 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବନ, ଏଇଟା 3 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବନ। ତାହେଲେ ଏଥିରେ କେତେ ପ୍ରକାର କାର୍ବନ ଅଛି? ନା ଏଥିରେ 1 ଡିଗ୍ରୀ ଅଛି, 3 ଡିଗ୍ରୀ ଅଛି। ତାହେଲେ ଟୋଟାଲ ତାହେଲେ ଦୁଇ ପ୍ରକାର। ଇଏ ବନେଇବ ଦୁଇଟା ପ୍ରଡକ୍ଟ, ଇଏ ବନେଇବ ଦୁଇଟା ପ୍ରଡକ୍ଟ, ଟୋଟାଲ କେତେଟା ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନିବ? ଚାରିଟା ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନିବ। ଟୋଟାଲ କେତେଟା ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନିବ? ଚାରିଟା ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନିବ। ଦେଖ କ୍ଲୋରିନ ଗୋଟେ ଏଠି ଲାଗିପାରିବ, ମେମିତି ସିଧା ବନେ CH3 CHRO2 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 ସେ କ୍ଲୋରିନ ଗୋଟେ ଏଠି ଲାଗିଲା, ଇଏ ଗୋଟେ ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନିବ। ତାହେଲେ ଏଠି ବି ଲାଗିପାରିବ ସେକେଣ୍ଡାରୀ ଲାଗିପାରିବ CH3 CHRO2 CHA CHRO3 ସେଲ୍ ଏଠି ଲାଗିପାରିବ। ତମକୁ ସାର୍ ଏପଟ ଲଗାଇବା ଏପଟ ଲଗାଇବା, ଯାହା ଏପଟ ଲଗାଇବା ସାର୍। ତମକୁ ସାର୍ ଏଠି କାଇଁ ନହେଲେ ଏଠି ଲଗାଇବା, ଏଠି ଲଗାଇବା, ଯାହା ସେ ଲଗାଇବା ସାର୍। ତ ଇଏ ଯୋଡ଼େ ଏଇଭଳିଆ ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନିପାରିବ। ମୋନୋହାଲୋଜେନ୍ ଡେରିଭେଟିଭ ବ୍ୟୁଟେନ୍ର ଯଦି ଏମିତି ନେବ ତାହେଲେ ଏଇଭଳିଆ ଯୋଡ଼େ କମ୍ପାଉଣ୍ଡ। ଯଦି ଇଏ କମ୍ପାଉଣ୍ଡ ତୁମେ କନସିଡର କରିଛ ତାହେଲେ କେତେଟା ବନିବ? ନା ଭାଇ ଏଠି ଲଗାଇବା ଯା, ଏଠି ଲଗାଇବା ସେ, ଏଠି ଲଗାଇବା ସେ। ତ ଯେକୌଣସି ଜାଗାରେ ଗୋଟେ ଲଗାଇଦିଅ CHRO3 CHA, ଏଇଟା ହେଲା CHRO3, ଏଇଟା ହେଲା CHRO2, ଏଇଟା ହେଲା CH, ଗୋଟେ ତ କମ୍ପାଉଣ୍ଡ ଇଏ ବନିଗଲା। ଯଦି 3 ଡିଗ୍ରୀରୁ ତୁମେ ଲଗାଇଥାନ୍ତ, 3 ଡିଗ୍ରୀ ଲଗାଇଥିଲେ CH3 C, ଏଇଟା ହେଲା CL, ଏଇଟା ହେଲା CHRO3, ଏଇଟା ହେଲା CH3। ଭାଇ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ହଟିବ, କ୍ଲୋରିନ୍ ଲାଗିବ। ଏଠି ଗୋଟେ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ହଟେଇଲି, ତା ବଦଳରେ କ୍ଲୋରିନ୍। ଏଠି ଗୋଟେ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ହଟେଇଲି, ଏଠି ଟୋଟାଲ ଉପରେ କେତେଟା ଆଇସୋମର ବନିଲା? 4ଟା ଆଇସୋମର ବନିବ। ଏଠି ଟୋଟାଲ ଉପରେ କେତେଟା ଆଇସୋମର ବନିବ? 4 ଆଇସୋମର ସାର ପ୍ରଡ୍ୟୁସ୍ଡ, 4ଟା ଆଇସୋମର ଟୋଟାଲ ବନିବ। ବୁଝିଲା ନା ବୁଝିଲାନି? ଇଏ ଟିକେ ହାୟର ମଣ ହେଇଗଲା, ବୁଝିଲେ କି? ଇଏ ବ୍ୟୁଟେନ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ଟା ପର୍ଟିକୁଲାର NCERT କୋଶ୍ଚିନ୍, ରିପ୍ୟୁଟ NCERTର ପେଣ୍ଟେନ୍ ବି ଦେଇଛି ଗୋଟେ କୋଶ୍ଚିନ୍, ହେଲେ କି ତମେ ସେଟା ଟ୍ରାଏ କରିବ। ତ ପଚାରେ କି ଭାଇ ୟାର କେତେ ହାଲୋଜେନ୍ ଆଡ଼୍ କଲେ କେତେ ପ୍ରକାର ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନିପାରିବ? ଭାଇ ହାଲୋଜେନ୍ ଆଡ଼୍ କଲେ ଏଥିରେ 4 ପ୍ରକାର ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନିପାରିବ। ଗୋଟେ ହାଲୋଜେନ୍ ସେଠି ଆଡ଼୍ ପାରିବ, ଗୋଟେ ହାଲୋଜେନ୍ ଏଠି ଆଡ଼୍ ପାରିବ। ଯଦି ବ୍ୟୁଟେନ୍ଟା ଏଇଭଳିଆ ହେଇଥିବ, ଏ ବି ବି ବ୍ୟୁଟେନ୍, ଇଏ ଆଇସୋ ବ୍ୟୁଟେନ୍। ଭାଇ ସିଏ କ'ଣ କହିଛି କି ଆଇସୋ ବ୍ୟୁଟେନ୍ କି ଏନ୍ ବ୍ୟୁଟେନ୍? ସେ ଆମକୁ ହେଲା C4H10। ଭାଇ C4H10 ମାନେ ମୁଁ ଏମିତି ବି ହେଇପାରେ, ଏମିତି ବି ହେଇପାରେ। ଟୋଟାଲ ଏଠି 4 ଟାଇପ୍ସ ଅଫ୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନିବ। ଯେ ଏଥିରେ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ହେଉଛି କ'ଣ, ଏଇ ଯେଉଁ ପ୍ରଡକ୍ଟ ଆମେ ବନେଇଲେ ଏଥିରେ ଆମକୁ ଷ୍ଟିରିଓ ଆଇସୋମର କଥା କିଛି କହିନି। ଯଦି ଆମକୁ ଷ୍ଟିରିଓ ଆଇସୋମର କଥା ବି କହିଥାନ୍ତା, ଏଠି ଆହୁରି ଡିଫରେଣ୍ଟ ଆସିବ, ଯେଉଁଟାକି ବର୍ତ୍ତମାନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମାନେ ଲେବୁଲରେ ଆମର ପଢ଼ାର ବାହାରକୁ ପଳେଇବ, ହେଲେ କି ସେ ଏଣ୍ଟ୍ରାନ୍ସ ପ୍ରିପାରେସନ୍ ଟାଇମ୍ରେ କୁହାଯାଏ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ସେତେ ବାଟକୁ ଯିବାନି, ବର୍ତ୍ତମାନ ନର୍ମାଲ ଏଥିରେ ତୁମେ ଯାଅ, ହେଲେ କି ଯେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯଦି ଏଇ ଆସିବ, ଆମେ ଷ୍ଟିରିଓ ଆଇସୋମର କଥା ଇନକ୍ଲୁଡ଼ କରୁନି, ଏଇଟା ଏକ୍ସକ୍ଲୁଡିଂ ଷ୍ଟିରିଓ ଆଇସୋମର। ଆଉ ଦେଖିଦେବ ଯେ ଗୋଟେ କେଉଁଠି ଏଇ ଟାଇପ୍ର କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଳେଇ ଆସିବ, ଯେହେତୁ ଇନକ୍ଲୁଡିଂ ଷ୍ଟିରିଓ ଆଇସୋମର ମାଷ୍ଟର ଚାରି କହିଥିଲା ବୋଲି ସେଠି ମାରିଦେଇ ଆସିବ। ସେ ଭୁଲ ଷ୍ଟେରିଓ ଆଇସୋମର କଥା ଦେଖିଲେ ସେଠି ଆହୁରି ଅଧିକ, ସେଥିରେ ଡି ଆଉ ଏଲ୍ ଫର୍ମ ଦେଖିବାକୁ ପଡ଼େ, ସେଟା ପଛରେ ସେଥିରେ ଏବେ ମୁଣ୍ଡ ଖେଳେନି ଆମେ, ହେଲା। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ କହିଲେ କି ପ୍ରୋପେନ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ଆମେ କ୍ଲୋରିନ୍ ଦେଲେ, ଦୁଇ ପ୍ରକାର ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନିପାରିବ, ଗୋଟେ ଇଏ ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନିବ, ଗୋଟେ ଇଏ ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନିବ। ବ୍ୟୁଟେନ୍କୁ ଆମେ ଯେତେବେଳେ କ୍ଲୋରିନ୍ ଦେଲେ, ଇଏ 4 ପ୍ରକାର ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନିପାରିବ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆସେ, ଆଙ୍କ ଭିତରେ ମେଜର୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ କିଏ? ମେଜର୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ ମାନେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଅଧିକା କିଏ ବନିବ? ଦେଖ ଯେତେବେଳେ ବି ଯେକୌଣସି, ତା ମାନେ ଦେଖ, ବ୍ୟୁଟେନ୍ ହେଲେ 4ଟା ବନିଲା, ପେଣ୍ଟେନ୍ ହେଲେ ଆହୁରି ଅଧିକା ବନିବ, ହେକ୍ସେନ୍ ହେଲେ ଆହୁରି ଅଧିକା ବନିବ। ତ ଯେତେ ଅଧିକା ନମ୍ବର ସେତେ ଅଧିକା କମ୍ପାଉଣ୍ଡ ବନିବନି ଚାଲିବ। ତ ଏତେ ଗୁଡ଼େ ଅଧିକା ନମ୍ବର ଅଫ୍ କମ୍ପାଉଣ୍ଡ ଯେତେବେଳେ ବନିବ, ଆମେ ତ ସବୁଯାକ କମ୍ପାଉଣ୍ଡ ବାହାର କରିପାରିବା ନା? ତ ଆମକୁ କ'ଣ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ନା, ଆମକୁ ମେଜର୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ ବାହାର କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଆନ୍ସର୍ ସବୁବେଳେ ମେଜର୍ ପ୍ରଡକ୍ଟକୁ ଦିଆଯାଏ। ପରୀକ୍ଷା ତୁମର ଯଦି ଅପସନ୍ ଦେଇଥିବ, ଭାଇ ଏଥିରେ କ୍ଲୋରିନ୍ ଆଡ଼୍ କଲି ପ୍ରଡକ୍ଟ କ'ଣ ବାହାରିଲା, ଏଥିରେ ମେଜର୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ ଏଇଟା ଆସେ, ତ ଆନ୍ସର୍ ତୁମର ଏଇଟା ଯିବ, ଆନ୍ସର୍ ଏଇଟା ଯିବ। ଦୁଇଟାକୁ ଆନ୍ସର୍ ଦେଇଥିବ ତାହେଲେ ଆନ୍ସର୍ ତୁମ କେଉଁଟା ଯିବ, ଏଇଟା ଯିବ। ତ ମେଜର୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ ପୁଣି କିଏ? ଆଙ୍କ ଭିତରୁ ଧର ପ୍ରୋପେନ୍ରେ ପଚାରିଲା କ୍ଲୋରିନ୍ ଦେବି ଇନ୍ ପ୍ରେଜେନ୍ସ ଅଫ୍ ଡିଫ୍ୟୁଜନ୍ ଲାଇଟ୍, ତ ଏଥିରେ ଆଙ୍କ ଭିତରୁ ମେଜର୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ କି, କିଏ ମେନ୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନିବ? ତ ତମେ ଜାଣିଛ ଯେ ଏଇଟା ମେଜର୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ ଆସିବ, କି ଯଦି ଜାଣିନ ମୁଁ କହିବି ମେଜର୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ କେମିତି ଆସିବ, ହେଲେ କି? ତ ଆମକୁ ମେଜର୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ ଖୋଜିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ହେଲେ କି? ଆମେ ସବୁଯାକ ପ୍ରଡକ୍ଟ ସେଠି ଲେଖିନି, ଆମକୁ ପଚାରିବ, ଆମେ ଯଦି ପଚାରିଲା କେତେଟା ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନୁଛି ତ ଦେଖିବା, ଆମେ ଯଦି ପଚାରିଲା ମେଜର୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ କିଏ, ତ ଏତେ ଗୁଡ଼ା ଜିନିଷ ଆମକୁ ଲେଖିବା ଦରକାର ନାହିଁ, ଆମେ ସିମ୍ପଲ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ମେଜର୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ ହେଉଛି ଇଏ, ବୁଝିଲେ କି? ତ ପ୍ରଡକ୍ଟ ଯେଉଁ ବାହାରିବ ସେଥିରୁ ମେଜର୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ କିଏ? ଦେଖ ମେଜର୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ ଯେଉଁ ବାହାରେ ସେଟା ମେକାନିଜମ୍ରେ ଆମେ ଜାଣିପାରିବା, ମେକାନିଜମ୍ ଯିଏ ବୁଝିଥିବ ସିଏ ଆରାମରେ ଜାଣିପାରିବ। ଦେଖ ତମର ଯଦି CHC ଲେବୁଲ ପିଲାଙ୍କ ଅନୁସାରେ ମୁଁ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ, CHC ଲେବୁଲ ଅନୁସାରେ ଏତେ ଡିଫିକଲ୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍ ବି ଏଥିରୁ ଆସେନି, ଏଥିରୁ ନର୍ମାଲ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସେ। କିନ୍ତୁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଏଥିରେ ମେଜର୍ ମାଇନର୍ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ଗୋଟେ ପର୍ଟିକୁଲାର ଫର୍ମୁଲା ଅଛି, ସେ ଫର୍ମୁଲାକୁ ୟୁଜ୍ କରି ବାହାର କରିବା ପଡ଼େ। ମୁଁ ସେ ଫର୍ମୁଲା ତୁମକୁ କହିବି, କିନ୍ତୁ ତମେ ତାକୁ କେବେ ୟୁଜ୍ କରିବନି, ଦରକାର ପଡ଼ିବନି ତାକୁ ୟୁଜ୍ କରିବା, ମାନେ ତମ ଲେବୁଲ ଅନୁସାରେ। କିନ୍ତୁ ତମେ ଯେତେବେଳେ ଏଣ୍ଟ୍ରାନ୍ସ ଏକ୍ଜାମ୍ ଦେବ, ସେଠି ଏ ଫର୍ମୁଲା କାମରେ ଆସିବ, ସେଠି ତୁମେ ଭାବିବ ଯେ ଯାହା ହୁଏ ମାଷ୍ଟର ଗୋଟେ ଭଲ କଥା କହିଥିଲା, ଏଠି କାମରେ ଆସୁଛି, ବୁଝିଲେ କି? ତେଣୁ ମୁଁ ଦୁଇଟା କଥା ମୁଁ କହିଦେବି, ଗୋଟେ ସିମ୍ପଲ ଫର୍ମୁଲା, ଗୋଟେ ଆକ୍ଚୁଆଲ ରିଅଲ ଫର୍ମୁଲା କେମିତି କ'ଣ ବାହାର କରନ୍ତି, ଦୁଇଟା କଥା ତୁମେ ୟୁଜ୍ କରିପାରିବ, ହେଲା କି?
ତେଣୁ ତୁମର କିନ୍ତୁ ଏଣ୍ଟ୍ରାନ୍ସରେ ହିଁ ସେଇଟା ଦରକାର ପଡ଼ିବ, ଯେଉଁଟା ଏଲାବୋରେଟ୍ କହିବେ, ଯେଉଁଟା ଯେମିତି ନର୍ମାଲି କହିଦେବି ସେଇଟା ତୁମର ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ଲେବୁଲ୍ରେ ସେତିକିରେ ତୁମ କାମ ଚଳିଯିବ। ଦେଖ ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ମାର୍କ କର, ପ୍ରୋପେନ୍କୁ ଆମେ କ୍ଲୋରିନ୍ ଦେଲେ ଇନ୍ ପ୍ରେଜେନ୍ସ ଅଫ୍ ଡିଫ୍ୟୁଜ୍ ସନ୍ଲାଇଟ୍, ପ୍ରୋପେନ୍କୁ ଆମେ କ୍ଲୋରିନ୍ ଦେଲେ ଇନ୍ ପ୍ରେଜେନ୍ସ ଅଫ୍ ଡିଫ୍ୟୁଜ୍ ସନ୍ଲାଇଟ୍। ତ ପ୍ରୋପେନ୍କୁ ଯେତେବେଳେ କ୍ଲୋରିନ୍ ଦେବ, କ୍ଲୋରିନ୍ ଯିବ, କ୍ଲୋରିନ୍ ଯାଇକିରି କ'ଣ କରିବ ନା ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ ବନେଇବ। ମନେ ପକା ଚେନ୍ ପ୍ରୋପାଗେସନ୍ ଷ୍ଟେପ୍ରେ କ୍ଲୋରିନ୍ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ ଯାଉଥିଲା, ମିଥେନ୍ ସହିତ ରିଆକ୍ସନ୍ କଲା, ବନେଇଲା ମିଥାଇଲ୍ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍। କ'ଣ ବନେଇଲା? ମିଥାଇଲ୍ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍। ମିଥାଇଲ୍ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ ଯିବ କ୍ଲୋରିନ୍ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ ସହିତ ରିଆକ୍ସନ୍ କରିବ, ବନେଇବ CH3Cl। ମେଥଡ଼ ତ ଆମର ଏଇଆ, ଆରେ ମେଥଡ଼ ତ ଆମର ହେଉଛି କ'ଣ ଏଇଆ। ତ ଏଠି ମାର୍କର ଯେତେବେଳେ ଏଠି କ୍ଲୋରିନ୍ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ ଯିବେ, ଏଥିରୁ ଗୋଟେ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ ବାହାର କରି ନେଇଯିବ ନା, HCl ହିଁ ପଳେଇବ। ତ ଏଥିରୁ ଯୋଡ଼େ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ ବନିବ, ଏଥିରୁ ଯଦି ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ପଳେଇଲା ତ ବନିବ CH3CHRO2 CHRO2 ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍। ଯଦି ଏଥିରୁ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ପଳେଇଲା ତାହେଲେ ବନିବ CH3CHCHRO3 ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍। ଭାଇ ମିଥେନରୁ ଯେତେବେଳେ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ ଯାଉଥିଲା, ମିଥାଇଲ୍ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ ବନୁଥିଲା, ସେମିତି ଏଥିରୁ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଯିବ, ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ କେଉଁଠୁ ଯିବ ଆଜ୍ଞା? 1 ଡିଗ୍ରୀରୁ ଯାଇପାରେ, 2 ଡିଗ୍ରୀରୁ ଯାଇପାରେ, ତମେ କହିବ ଏଥିରୁ ବି ଯାଇପାରେ, ଏଥିରୁ ବି ଯାଇପାରେ, ଏଥିରୁ ଯିବା ଯାହା ଏଥିରୁ ଯିବା ସେ ନହେଲେ ଏଥିରୁ ଯିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଯଦି 1 ଡିଗ୍ରୀ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ରୁ ଗଲା ତାହେଲେ ଏଠୁ ଯିବ ବା ଏଠୁ ଯିବ, ଯେଉଁଠୁ ଜାଣିଲେ ବି ଏକା କଥା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଠୁ ଯଦି ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ପଳେଇଲା ତାହେଲେ ଇଏ ଯେଉଁ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ ବନେଲା, ଏଇଟା କେଉଁ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ ବନେଲା ନା? ପ୍ରାଇମେରୀ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ ବନେଲା। ଇଏ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ କେବଳ ଗୋଟେ କାର୍ବନ ସହ ଲାଗିଛି, 1 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବନ୍ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ ବନିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଯଦି ଏଥିରୁ 2 ଡିଗ୍ରୀରୁ ଗଲା ତାହେଲେ ଇଏ 2 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବନ୍ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ ବନେଲା। ବର୍ତ୍ତମାନ 1 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବନ୍ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ ଆଉ 2 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବନ୍ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ ଭିତରେ ମୋଷ୍ଟ ଏବୁଲ୍ କିଏ ନା? 2 ଡିଗ୍ରୀ। ତମକୁ କହିଦେଲି 3 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବନ୍ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ ମୋଷ୍ଟ ଏବୁଲ୍ ଦେନ୍ 2 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବନ୍ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍ ମୋଷ୍ଟ ଏବୁଲ୍ ଦେନ୍ 1 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବନ୍ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍, ବା 3 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବୋ କାଟାନ୍ ଇଜ୍ ମୋଷ୍ଟ ଏବୁଲ୍ ଦେନ୍ 2 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବୋ କାଟାନ୍ ଇଜ୍ ମୋଷ୍ଟ ଏବୁଲ୍ ଦେନ୍ 1 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବୋ କାଟାନ୍। ହେଲେ କାର୍ବୋ ଆନାଇନ୍ର ଓଲ୍ଟା ହେଇଯାଏ, 1 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବୋ ଆନାଇନ୍ ଇଜ୍ ମୋଷ୍ଟ ଏବୁଲ୍ ଦେନ୍ 2 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବୋ ଆନାଇନ୍ ଇଜ୍ ମୋଷ୍ଟ ଏବୁଲ୍ ଦେନ୍ 3 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବୋ ଆନାଇନ୍। ବୁଝିଲା ନା ବୁଝିଲାନି? ତ ୟାଙ୍କ ଭିତରୁ ଭାଇ ମୋଷ୍ଟ ଏବୁଲ୍ କିଏ? ଇଏ ଯଦି ଇଏ ମୋଷ୍ଟ ଏବୁଲ୍ ତ ଭାଇ ଇଏ ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନେଇବ, ଯଦି ଇଏ ମୋଷ୍ଟ ଏବୁଲ୍ ତାହେଲେ ଇଏ ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନେଇବ, ତାହେଲେ ମେଜର ପ୍ରଡକ୍ଟ କାହାର ଆସିବ? ଇଏ ଏଇଟା ହେଇଯିବ ମେଜର ପ୍ରଡକ୍ଟ, ଏଇଟା ହେଇଯିବ ମାଇନର ପ୍ରଡକ୍ଟ। ଯେ ବର୍ତ୍ତମାନ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୋ କଥା ଶୁଣ, ଇଏ ଯେଉଁ ଜିନିଷ କହିଲି ଏଇଟା ହେଲା ଜଷ୍ଟ ଟ୍ରିକ୍ ଟାଇପ୍ର, ଏଇଟା ଆକ୍ଚୁଆଲ ତୁମର ଏକ୍ସପ୍ଲାନେସନ୍ ନୁହେଁ, ଏଇଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ଏକ୍ସପ୍ଲାନେସନ୍ ନୁହେଁ। ଆକ୍ଚୁଆଲ ଏକ୍ସପ୍ଲେନେସନ୍ ଟିକେ ଲେନ୍ଦି ମ୍ୟାଥମେଟିକାଲ ଟାଇପ୍ର, ହେଲେ ଯେଉଁଟା ତୁମର ଏଣ୍ଟ୍ରାନ୍ସରେ କାମରେ ଆସିବ। ତମେ କହ ସାର୍ ଇଏ ପୁଣି ଆମର କାମରେ ଆସିବ ନା ଆସିବ ନା, ଇଏ ତୁମର କାମରେ ଆସିବ ଅସୁବିଧା କିଛି ନାହିଁ। ତୁମ ଲେବୁଲ୍ ପାଇଁ ଠିକ୍, ତୁମର ଯଦି CHSE ଲେବୁଲ୍ ଯଦି କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରେ ତୁମେ ଏଥିରେ ସଲ୍ଭ କରିଦେଇପାରିବ, ଏଥିରେ କୌଣସି ଭୁଲ ବାହାରିବନି। ଜେନେରାଲି CHSE ଲେବୁଲ୍ରେ ଏତିକି ଲେବୁଲ୍ ତୁମର ଏଇ ପ୍ରୋପେନ୍ ଦିଏ, ପ୍ରୋପେନ୍ରେ ପଚାରିଲେ 2 କ୍ଲୋରୋପ୍ରୋପେନ୍ ତୁମେ ଆନ୍ସର୍ ଦେଇଦେଇ ପଳେଇ ଆସ। କିନ୍ତୁ ଏଣ୍ଟ୍ରାନ୍ସରେ ତ ଟିକେ ବଡ଼ ବଡ଼ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆସିବ, ସେ କେସ୍ରେ ତୁମେ ଏ ଫର୍ମୁଲା ପକେଇବ କି ଭାଇ ଏଥିରେ ବନିଲା 2 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବନ୍ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍, ଏଥିରେ ବନିଲା 1 ଡିଗ୍ରୀ କାର୍ବନ୍ ଫ୍ରି ରାଡିକାଲ୍, ତ ଇଏ ମୋର୍ ଷ୍ଟେବୁଲ୍, ତେଣୁ ଇଏ ଯାଇକି ଆଗକୁ ମେଜର୍ ପ୍ରଡକ୍ଟ ବନେଇବ, ସେଇଟା ସେଠି ହେବନି। ସେଠି ଟିକେ ଡିଫରେଣ୍ଟ ମେକାନିଜମ୍ ଲାଗେ, ସେଠି ମ୍ୟାଥମେଟିକାଲି ସଲ୍ଭ କରିବାକୁ ପଡ଼େ। ମୁଁ ତୁମକୁ କହୁଛି ଏ ଯାଏଁ ତୁମର CHSE ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁଟା ପଢ଼େଇବି ଏଣ୍ଟ୍ରାନ୍ସ, ବୁଝିଲେ? କିନ୍ତୁ ମୁଁ ଚାହିଁବି ତ ତୁମେ ଶୁଣ, ତୁମକୁ ମୁଁ କହିବିନି ତାକୁ ୟୁଜ୍ କର ବୋଲି, କାରଣ ତୁମକୁ ପରେ କହିବି ଯେ ତୁମେ ୟୁଜ୍ ନ କରିକି ବି କେମିତି ଆନ୍ସର୍ ବାହାର କରିବ ତାକୁ, ହେଲା କି? ବର୍ତ୍ତମାନ ଶୁଣ କ'ଣ ହୁଏ ଆକ୍ଚୁଆଲି, ଯେଉଁ ମେଜର୍ ପ୍ରଡ଼କ୍ଟ ଆଉ ମାଇନର୍ ପ୍ରଡ଼କ୍ଟ କାଲକୁଲେସନ୍ କରନ୍ତି, ମେଥଡ଼ ଟୁ ଡିଟରମାଇନ୍ ମେଜର୍ ପ୍ରଡ଼କ୍ଟ, ମେଥଡ଼ସ୍ ଟୁ ଡିଟରମାଇନ୍, ନେକ୍ସଟ ଆମର ଆସିବ ମେଥଡ଼ ଟୁ ଡିଟରମାଇନ୍ ମେଜର୍ ପ୍ରଡ଼କ୍ଟ, ମେଥଡ଼ ଟୁ ଡିଟରମାଇନ୍ ମେଜର୍ ପ୍ରଡ଼କ୍ଟ। ଦେଖ ଆକୁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୁଁ କହୁନଥିଲି, ମୁଁ ବର୍ଷେ 2 ବର୍ଷ ହେଲା ଏଗୁଡ଼ାକୁ ପ୍ରାୟ ଆଗରୁ କହୁନଥିଲି, ଏବେ କିଛି ପିଲା କୋଶ୍ଚିନ୍ କରନ୍ତି, କେତେଟା ବହିରେ ବି କୋଶ୍ଚିନ୍ ଦେଲାଣି ଧୀରେ ଧୀରେ, ତେଣୁ ପିଲା ପଚାରୁଛନ୍ତି ତ ସେଠି ଏ ଫର୍ମୁଲା ପକେଇଲେ ଆନ୍ସର୍ ବାଉଳା ହେଇଯାଏ, ତୁମେ ଜାଣିପାରିବ ଯେ କେମିତି ବାଉଳା ହେଇଯାଏ। ସେଥିପାଇଁ ଏ ମେଥଡ଼ କହିବାକୁ ପଡ଼ୁଛି ଯେ ଆକ୍ଚୁଆଲି କେମିତି କାଲକୁଲେସନ୍ କରାଯାଏ ମେଜର୍ ଆଉ ମାଇନର୍। ଦେଖ ଯଦି କ୍ଲୋରିନେସନ୍ ଦେଇଥିବ କେସ୍ ୱାନ୍ରେ ଯଦି ଆମର କ୍ଲୋରିନେସନ୍ ହେଉଛି, କ'ଣ ହେଉଛି କ୍ଲୋରିନେସନ୍ ମାନେ କ୍ଲୋରିନ୍ ଆମେ ଆଡ଼୍ କରୁଛେ, ତ ମନେ ରଖିବ ରେଟ୍ ଅଫ୍ ରିଆକ୍ସନ୍ ଯେଉଁ ଆସେ ଅଫ୍ ପ୍ରାଇମେରୀ ହାଲାଇଡ୍ ଇଜ୍ ଟୁ ରେଟ୍ ଅଫ୍ ରିଆକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ସେକେଣ୍ଡାରୀ ଇଜ୍ ଟୁ ରେଟ୍ ଅଫ୍ ରିଆକ୍ସନ୍ ଅଫ୍ ଟର୍ସେରୀ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 1:3.8:5.2। ରେଟ୍ ଅଫ୍ ଅଫ୍ ପ୍ରାଇମେରୀ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍, ରେଟ୍ ଅଫ୍ ଅଫ୍ ସେକେଣ୍ଡାରୀ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍, ରେଟ୍ ଅଫ୍ ଟର୍ସେରୀ ହାଇଡ୍ରୋଜେନ୍ ଇଜ୍ ଟୁ 1:3.8:5.2।
माने प्राइमरी हाइड्रोजन हटिकी क्लोरीन जो लगे सेकेंडरी हाइड्रोजन हटिकी क्लोरीन लगे रेट बढ़ी जाए 3.8 माने तीन से पाखापाखि चार गुणा अधिक सेकेंडरी हाइड्रोजन आराम टर्शियरी हाइड्रोजन जो रिएक्शन कर पाखापाखि पांच गुणा अधिक रिएक्शन कर प्राइमरी यूज रेट कहार रेट अधिक तो प्राइमरी ठू सेकेंडरी रेट अधिक सेकेंडरी ठू टर्शियरी रेट अधिक किंतु ये रेट अधिक जे बहुत अधिक नु ये रेट अधिक जे बहुत अधिक नु ये रेसीोटा बहुत पाखापाखि पड़ा 3.8 5.21 बेसी अधिक आसे ना तो से केस रे कौन करते ना मैथमेटिकल कैलकुलेशन करा पड़ो परसेंटेज ऑफ प्राइमरी प्राइमरी अल्किल परसेंटेज जरो तमे अल्केन नेलो सेते हैलोजन लगो प्राइमरी अल्किल हैलाइड केते बनिबो परसेंटेज ऑफ प्राइमरी अल्किल हैलाइड जो आसे दैट इज नंबर ऑफ प्राइमरी हाइड्रोजन इनटू रेट ऑफ प्राइमरी हाइड्रोजन डिवाइडेड बाय एनपीआरपी एनएसआरएस एनटीआरटी इनटू 100 ये फॉर्मूला टिके तमे बाळतला होतो बुझिबा बहुत मुंड खराब होई जणी जे कोण नुवा जिंस कहले हम तो हम सर कहले किछ नै ये एडेड फॉर्मूला तुम परीक्षा यूज करियो नि पुता ट्रिक कोई व्यस्त होने सेंड परसेंटेज ऑफ सेकेंडरी सेकेंडरी अल्किल हैलाइड जो बारे में से केते परसेंट बारु छ सेकेंडरी नि सेकेंडरी एनएसआरएस बाय सेंड एनपीआरपी एनएसआरएस प्लस एनटीआरटी इनटू इज 100 टर्शियरी सेंड एनटीआरटी देखो वर्तमान मु का कथा कि प्राइमरी अल्किल हैलाइड केतटा बनियो हमें कहले कि प्राइमरी अल्किल बनि परबो सेकेंडरी बनि परजे प्रोपेन बनाऊला आम पाखे प्राइमरी कार्बन था सेकेंडरी कार्बन था गोटे प्राइमरी अल्किल हैलाइड बनला गोटे सेकेंडरी अल्किल हैलाइड बनला सेकेंडरी अल्किल हैलाइड आम कहते मेजर प्रोडक्ट से आम कहे कि सेकेंडरी मोर सब से मेजर प्रोडक्ट एक्चुअली कौन हुए ना डिसाइड करा जाए रेट को नहीं तुम देखा पड़ो कि प्राइमरी अल्किल हैलाइड नंबर ऑफ प्राइमरी कार्बन के एनपी है नंबर ऑफ प्राइमरी कार्बन आरपी है रेट ऑफ प्राइमरी कार्बन सॉरी एन एन नंबर ऑफ प्राइमरी हाइड्रोजन एन है कौन नंबर ऑफ एनपी है नंबर ऑफ 1 डिग्री हाइड्रोजन सेमती एनएस है नंबर ऑफ 2 डिग्री हाइड्रोजन आउ एनटी है नंबर ऑफ 3 डिग्री हाइड्रोजन हाइड्रोजन जो अच्छी प्राइमरी हाइड्रोजन के सेकेंडरी हाइड्रोजन के टर्शियरी हाइड्रोजन के आउ से केस रे रेट ऑफ रिएक्शन क्लोरीन रो केते माने रेट ऑफ रिएक्शन एट प्राइमरी हाइड्रोजन 1 रेट ऑफ रिएक्शन एट सेकेंडरी हाइड्रोजन 3.8 रेट ऑफ रिएक्शन एट टर्शियरी हाइड्रोजन 5.2 ताको नेके डिसाइड कर देखो बर्तन तमे एटी मार्क करो परसेंटेज ऑफ 1 डिग्री का अल्किल हैलाइड केते सोना एनपीआरपी बाय एतको सेकेंडरी एनएसआरएस बाय एतको सेन टर्शियरी एनटीआरटी देखो एतको तो समस्त पाखरे कांस्टेंट मेन वैल्यूटा डिपेंड करियो का पर यार ऊपर तो तमे यार ही वैल्यूटा जदी बाहर कर दो जहार ए ऊपर वैल्यूटा अधिका तार परसेंटेज कोन आसीबो अधिका जहार ए ऊपर वैल्यूटा अधिका आसीबो तरे एनपीआरपी रो ऊपर वैल्यूटा आसीला 5 भाई तला धर मिसिंग टोटल आसीला 70 किंतु यार आसीला 10 आलुन कर आसीला 100 माने धर 15 तो तला तो समत 70 तो ऊपर धर 5 जण कर 10 जण कर 70 तो जहार 70 तार परसेंटेज अधिका बुझे जन तो आमे इते बाहर करे रे आमे ये फार्मूला खाली देखली आमे कोन करिया ना जस्ट कोन बाहर कर दवा ना एनपीआरपी बाहर कर दवा एनएसआरएस बाहर कर दवा एनटीआरटी बाहर कर दवा ता माने नंबर ऑफ प्राइमरी हाइड्रोजन इनटू रेट ऑफ प्राइमरी हाइड्रोजन रेट ऑफ क्लोरीनेशन एट प्राइमरी हाइड्रोजन नंबर ऑफ सेकेंडरी हाइड्रोजन इनटू रेट ऑफ क्लोरीनेशन एट सेकेंडरी हाइड्रोजन नंबर ऑफ टर्शियरी हाइड्रोजन इनटू रेट भाई जोठी जहार अधिक धर ए वैल्यूटा अधिक आसीला तले प्राइमरी अल्किल हैलाइड मेजर करू ए वैल्यू अधिक आसीला तले सेकेंडरी अल्किल हैलाइड मेजर करू ए वैल्यू अधिक आसीला तले टर्शियरी अल्किल हैलाइड मेजर करू एपर जदी न बुझबा तुम तुम कहू छी गोटे एग्जांपल दे दो से बुझ परियो गोटे एग्जांपल देले तुम आराम से बुझ परियो एग्जांपल को पढ़े सब जानते जदी हम प्रोपेन नै थले हम नै थले कोन प्रोपेन प्रोपेन नै थले ए टाइप रो हले ये हला 1 2 3 याको हम दबा क्लोरीन इन प्रेजेंस ऑफ डिफ्यूज सनलाइट CHRO3 CHRO2 CHRO3 ये हला मोर प्रोपेन तमे कहबो कि सार एतरे क्लोरीन कोट लागो तो क्लोरीन कोट लागो भाई ये हला 1 डिग्री कार्बन एटा हला 2 डिग्री कार्बन एटा हला 1 डिग्री कार्बन क्लोरीन 1 डिग्री रे लागि परे क्लोरीन 2 डिग्री दीटा को प्रोडक्ट होरो किछ असुविधा नै तो 1 डिग्री रे लागिले प्रोडक्ट आसीबो CH3 CHRO2 CHRO2 Cl 2 डिग्री रे लागिले प्रोडक्ट आसीबो CHRO3 CHRO एट लागिबो CHA Cl एटा हला CHRO3 2 डिग्री नै 2 एटु हाइड्रोजन नै तो ताबदले क्लोरीन लागि बर्तन आंको भितर मेजर प्रोडक्ट के ये बनला 1 डिग्री अल्किल हैलाइड ये बनला 2 डिग्री अल्किल हैलाइड आंको भितर मेजर प्रोडक्ट के तामे चेक करिया कि एनपीआरपी केते
एनपीआरपी मैंने नंबर ऑफ प्राइमरी हाइड्रोजन, नंबर ऑफ प्राइमरी हाइड्रोजन ये हाइड्रोजन प्राइमरी हाइड्रोजन तीन टा, ये प्राइमरी हाइड्रोजन तीन टा छा इंटू रेट ऑफ क्लोरीनेशन एट प्राइमरी हाइड्रोजन, आरपीएल रेट ऑफ क्लोरीनेशन एट प्राइमरी हाइड्रोजन, रेट ऑफ क्लोरीनेशन के वन दैट इज इक्वल टू छ। सेकेंडरी नंबर ऑफ सेकेंडरी हाइड्रोजन इंटू रेट ऑफ क्लोरीनेशन एट सेकेंडरी हाइड्रोजन, नंबर ऑफ सेकेंडरी हाइड्रोजन दुई, रेट ऑफ क्लोरीनेशन एट सेकेंडरी हाइड्रोजन 3.8 दैट इज इक्वल टू 7.6। कहार वैल्यू अधिका ना एनएसआरएस वैल्यू अधिका ता माने सेकेंडरी टा आसो मेजर प्रोडक्ट, तो सेकेंडरी हला एटा, एटा हला मेजर प्रोडक्ट, एटा हेगला मोर माइनर प्रोडक्ट, जोटा के हम ट्रिक रे कहतले भाई 2 डिग्री टा मोस्ट होल से प्रोडक्ट बने तमको सर ट्रिक तो कहतले पण एडवर्ड जिंस काई कोचो, एडवर्ड जिंस काई कोस सर जिंस भी अछ भाई केतरा केतरा जगह रे आंसर भूल जाय जेमती केतरा जगह रे आंसर भूल जाय नै गोट एग्जांपल ये बुझ पालो कि केमिथि हला एटा 2 डिग्री मेजर प्रोडक्ट एनपीआरपी एनएसएसआरएस कर दिली नंबर ऑफ प्राइमरी हाइड्रोजन ये तीन टा छा रेट ऑफ क्लोरीनेशन एट प्राइमरी हाइड्रोजन वन नंबर ऑफ सेकेंडरी हाइड्रोजन रेट ऑफ क्लोरीनेशन एट सेकेंडरी हाइड्रोजन दुई किंतु रेट ऑफ क्लोरीनेशन 3.8 7.6 जार वैल्यू अधिका से वैल्यूटा मेजर प्रोडक्ट तो एनएसआरएस टा अधिक आसने तमन सेकेंडरी टा हेला कोन मेजर प्रोडक्ट तमे कहबो जे सर आमे जदी स्टेबिलिटी अनुसार करिया तले असुविधा कोन स्टेबिलिटी अनुसार कले केतरा जगह रे तमन आंसर भूल पड़े आसे जेमती कि देख से भाया क्वेश्चन तुम आसे नहीं अवश्य बोर्ड में सीजेसी पर्टिकुलर कथ सीबीएसई कथ सीबीएसई एंट्रांस तो भाई हुए बहुत प्रकार क्वेश्चन आसे पिला को जो सीजेसी लेवल सार कहते हैं भाई जो स्टेबल से बनला पिला तो भूल कर दी आसान पिला हम ठीक कर दी देख ला एंट्रांस जमी पर्टिकुलर मुझे ये क्वेश्चन कथ कह क्वेश्चन टा मार्क कर सी एच रो थ्री सी एच ए सी एच रो थ्री सी एच रो थ्री वन टू थ्री ये टू मिथाइल प्रोपेन टू मिथाइल प्रोपेन लिख दो बुझे बर्तमान आपको मत कह कि क्लोरीन ऐड करेंगे इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट क्लोरीन ऐड करा जाए इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट तो मार्क करो यहाँ है वन डिग्री कार्बन यहाँ भी वन डिग्री कार्बन यहाँ भी वन डिग्री कार्बन यहाँ है थ्री डिग्री कार्बन बर्तमान तुम्हें कहो कौटी प्रोडक्ट लगे कौटी क्लोरीन लगे ना भाई क्लोरीन वन डिग्री लगे क्लोरीन थ्री डिग्री लगे दुटा भेरिएशन अच्छे दुटा लगेद तो बर्तमान सी एच रो थ्री सी एच ए सी एच रो थ्री जेकोसर वन डिग्री लगे सी एच रो टू सी एल एट गोटे लगे आउ गोटे लगे थ्री डिग्री सी एच थ्री सी एटाला सी एल एटाला सी एच रो थ्री एटाला हाइड्रोजन हटव क्लोरीन लगे यूँ हाइड्रोजन हटेगा क्लोरीन लगेगा बाइट हाइड्रोजन हटेगा बाइट लगे भी लगे भी जो जगह तो बर्तमान मो पाखे दी प्रकार प्रडक्ट बनला गोटे आसा प्राइमरी अल्किल हैलाइड वाला प्रडक्ट गोटे आसा टर्सरी अल्किल हैलाइड वाला प्रडक्ट ताक मेजर के तुम देखो टर्सरी का तुम आप तो कहते कि टर्सरी फ्री रेडिकल टा मोर सुबल देन सेकेंडरी सेकेंडरी मोर सुबल देन प्राइमरी ताले टर्सरी टा हिजो मोर सुबल टर्सरी मोर सुबल देन टर्सरी मेजर प्रोडक्ट तेटी आंसर हेगला भूल एटी आंसर हेगला कोन भूल तमे जे कहबो कि सर आपन तो कहतले टर्सरी कार्बन फ्री रेडिकल मोर सुबल देन 2 डिग्री कार्बन फ्री रेडिकल मोर सुबल देन 1 डिग्री कार्बन फ्री रेडिकल तो से अनुसार रे टर्सरी कार्बन फ्री रेडिकल जो बनो बेटा स्टेबल आसीबो एठी ही क्लोरीन से लागिस जो एटी हेगला आंसर भूल बुझला तो जनरली तुम्हारा सब प्रोपेन दे दिए सब कौन करना ब्रोमिन दे दिए जनरली कौन हुए ना एक्चुअली आंसर से कमी पकई कि पिला सार मैंने बाहर कर दिखती ना से सब ब्रोमिन दे तुमको तुम देख मैक्सिमम क्वेश्चन तुम ब्रोमिन आड कराए ब्रोमिन आड कराले भाई से फर्मुला ठीक कह भी कमी ब्रोमिन आड कले से फर्मुला ठीक क्लोरीन असुविधा तुम मन रखो भाई ब्रोमिन आड कला मैंने मास्टर फर्मुला ठीक क्लोरीन पकड़ा मैंने असुविधा करदेव क्लोरीन तुमको ये फर्मुला पकई आंसर बाहर कमी ना तुम देख फर्मुला कौन ना एनपीआरपी बाहर करो एनपीआरपी बाहर करो एनएसआरएस बाहर करो सॉरी एनएसआरएस तो ना एनपीआरटी बाहर करो नंबर ऑफ प्राइमरी हाइड्रोजन रेट ऑफ क्लोरीनेशन एट प्राइमरी हाइड्रोजन प्राइमरी केनटा छटा तीन टा नौटा नौ गुणन रेट के एक सेकेंडरी तो कहीं ना छाड़ दि टर्सरी हाइड्रोजन के गोटे गुणन टर्सरी रेट के 5.2 तो दैट इज इक्वल टू 5.2 मत कह 5.2 अधिका ना नौ अधिका ना नौ अधिका तो मेजर प्रोडक्ट किए ना प्राइमरी तो मेजर प्रोडक्ट किए प्राइमरी तो ये बाड़ला सार तो कही टर्सरी कार्बन फ्री रेडिकल मोर स्टेबल तेल हुए तो टर्सरी वाला प्रोडक्ट मेजर आसो ना ये प्राइमरी वाला प्रोडक्ट कौन पल आस मेजर पल आस बुझेना बुझे ये नीट एंट्रान्स क्वेश्चन ये जेई एंट्रान्स क्वेश्चन से टाइप रंट्रान्स क्वेश्चन आसे कि तुमको तुम सार मैंने कही नए कि तुमको जनइली तुम एक्चुअली फिल कर दरकार फिल करा दरकार हेले कि तो जदि तुम्हें यहाँ मन रखिपाल तेज़ भल बर्तमान मुझे तुम पलि तुम आंसर तुम सार अनुसार सब ठीक कहीं आसे टर्सरी ग्रेटर दैन
सेकेंडरी ग्रेटर देन प्राइमरी केमिति आसे कहीं से क्लोरीन आड न करी ब्रोमिन करते ब्रोमिन आड कर तो सेठी ब्रोमिनेशन सेकेंड रैंक बढ़िया ब्रोमिनेशन तो ब्रोमिनेशन रे कौन हुए एक्चुअली ये जो रेट ऑफ क्लोरीन ब्रोमिनेशन एंड प्राइमरी रेट ऑफ ब्रोमिनेशन एंड सेकेंडरी रेट ऑफ ब्रोमिनेशन टर्शियरी आसे तार रेशियोटा बिल्कुल डिफरेंट आसे तार रेशियोटा जो आसो दैट इज 1:82:1600 भाई से टर्शियरी टर्शियरी केस रेट ऑफ ब्रोमिनेशन प्रबल अधिका बहुत अधिका रेट ऑफ ब्रोमिनेशन कौन आसो बहुत अधिका तेणु से हाइड्रोजेन तुम जो एन टी आर टी बाहर कर तो ये तो 1600 भाई ये एक था दुई था तीन था किसी फरक पड़ोनी तेणु ये सब बड़े कौन आस मैंने एन टी आर टी वैल्यूटा बहुत अधिक आस कारण अलरेडी गोटे 1600 वैल्यू तुम मल्टीप्लाई कर तेणु से केस टर्सेरी जो आसो दैट इज मोर स्टेबल देन सेकेंडरी मोर स्टेबल देन प्राइमरी तो यहीटा सब आस मेजर प्रडक्ट तो मेजर प्रडक्ट जो आसो सब अधिका किए आसो ना टर्सेरी तो टर्सेरी नहीं सेकेंडरी सेकेंडरी नहीं प्राइमरी जमीक पर्टिकुलर यही केस पर्टिकुलर जब यही केस रे क्वेश्चन तो मुझे पर्टिकुलर यही केस रे धर क्वेश्चन तो मुझे कि ब्रोमिन आड करी इन प्रेजेन्स अफ एच टू तुम आराम कर दे था सी एच थ्री सी एटा है ब्रोमिन एटा है सी एच थ्री एटा है सी एच थ्री तो थ्री डिग्री वाला है मेजर तो ब्रोमिन केस रे सब वाले तुम कौन हम ना से जो फर्मुला कि सार टर्शियरी कार्बन फ्री रेडिकल मोर सोल देन सेकेंडरी सेकेंडरी मोर सोल देन प्राइमरी एटा आराम काम कर क्लोरीन केस रे क्लोरीन धोखा दे दबो कारण क्लोरीन रो रेट ऑफ रिएक्शन जो आसे क्लोरीनेशन टा बहुत कम आसे बा कंपेरेबल आसे प्राइमरी सेकेंडरी टर्शियरी से कौन हुए ना हाइड्रोजन उपर गणिया पड़ो हाइड्रोजन को नहीं देखा पड़ो बुझे लगे कत हाइड्रोजन अच्छे कतरा क्वेश्चन कर जानपर जहाँ को ये जिनस बुझा क्लास में मजा लगे कि जहाँ बढ़िया नुआ जिन कह जी ये जिन बुझ पार्थ लगुव कौन ये गुड़े मागणा जिन कहते आम सार कहीं सब पढ़े ना युवा कौन दरकार भाई ये सब जिन जाना दरकार निहती दरकार तुम भावन जो यार न जान लगे देख जो मेथड ये जो पढ़ेली मेथड अफ अमक तुम जदि चाहे भी ओमिट कर बोर्ड पर तुम जब चाहिए तो ओमिट कर देपर तुम न पढ़ले भी चलो कि कह तुम जान जमी धर क्वेश्चन तुम देना मतलब पचार प्रडक्ट कौन आस देख प्रडक्ट कौन आस मैंने क्लोरीन देखिए सनलैट क्लोरीन सनलैट क्लोरीन सनलैट तो ये जिनस हूँ कौन क्लोरीन देखियो मैंने हटात कि तुम आंसर कहीदेवन जो टर्शियरी सब मेजर प्रडक्ट सेकेंडरी ना तुमको चेक कराया पड़ो प्राइमेरी हाइड्रोजेन के सेकेंडरी हाइड्रोजेन के देख यो कार्बन आसा 1 डिग्री ये जो कार्बन आसा 1 डिग्री ये जो कार्बन आसा 2 डिग्री नहीं तो ये तुम चेक कर एन पी आर पी एन एस आर एस प्राइमरी के हाइड्रोजेन ना एक कार्बन गोटे कार्बन सहित कौन तीन टा हाइड्रोजेन थी एक कार्बन गोटे कार्बन आ तीन टा हाइड्रोजन एपट तीन टा हाइड्रोजन एपट तीन टा हाइड्रोजन टोटल छटा हाइड्रोजन तो एन पी है छ रेट ऑफ क्लोरीनेशन प्राइमरी के एक दैट इज इक्वल टू एक सेकेंडरी सेकेंडरी एपट गोटे कार्बन एपट गोटे कार्बन तेनालीर आज जोड़े हाइड्रोजन थी दुटा हाइड्रोजन रेट है 3.8 तमें 7.6 तो ये अधिका तो सेकेंडरी मेजर प्रडक्ट जब सेकेंडरी मेजर प्रडक्ट तो आंसर आसो यहाँ तो ये लगे क्लोरीन बुझेगा ए केस कौन तुम्हें कह सार यहाँ 1 डिग्री सार यहाँ 2 डिग्री कार्बन यहाँ 3 डिग्री कार्बन यहाँ 1 डिग्री कार्बन यहाँ 1 डिग्री कार्बन बुझेगा यहाँ 1 डिग्री यहाँ 1 डिग्री यहाँ 3 डिग्री यहाँ 2 डिग्री यहाँ 1 डिग्री प्रडक्ट कितार बनो ना क्या ये 1 डिग्री गोटे प्रडक्ट बनो ये 1 डिग्री गोटे प्रडक्ट बनो ये 1 डिग्री 3 डिग्री 2 डिग्री तो गोटे जोड़े तीन टा चार पाँचटा अच्छा कत पे माइंड आसे कि सर ये 1 डिग्री ये 1 डिग्री ये 1 डिग्री तो ये बनया जहाँ ये बनया से बनया से ना ये 1 डिग्री जहाँ ए 1 डिग्री से कारण ए 1 डिग्री पाखे भी 3 डिग्री अच्छे ए 1 डिग्री पाखे भी 3 तेनाली ये 1 डिग्री ये 1 डिग्री सामान कि जो 1 डिग्रीटा पाखे कौन 3 डिग्री अच्छे ये 1 डिग्री पाखे किए अच्छे 2 डिग्री तो ये डिफरेन्ट वाला 1 डिग्री ये जो 1 डिग्रीटा आसा कौन डिफरेन्ट तुम ये अलग तो ये तो मुझे चेक कराया पड़ो ये तो एन पी आर पी चेक कर एन एस आर एस चेक कर एन टी आर टी चेक कर जे बर्तमान तुम्हें कह सर ये गोटे जो प्राइमरी ये भी प्राइमरी कि ये अलग प्राइमरी होगा यहाँ बहुत बढ़िया क्वेश्चन यहाँ जे लेवल क्वेश्चन यहाँ तुम्हें जो मैंने देखु तुम बोर्ड रो तो ये क्वेश्चन आसवनी कितु जाना
देख मु जिनसटा जो कहली पोटेंशियल जानो जे सारंकर पोटेंशियल ए भलिया जे ए हिसाब रे सन पढे भी पारिबे देखो एटा भी 1 डिग्री किंतु ये जो 1 डिग्री एटा से 1 डिग्री तो एटा को प्राइमरी लिखु छी एटा 1 डिग्री डैश एटा 1 डिग्री को यस तो एटी आ गोटे प्राइमरी पले आसला एनपी डैश आरपी डैश नो प्राइमरी दी प्रकार ये प्राइमरी काई कहली प्राइमरी दी प्रकार ना ए प्राइमरी लागला 3 डिग्री से तो ए प्राइमरी लागला 3 डिग्री तो ये जो प्राइमरी ये सही प्राइमरी ये दिरा समान प्राइमरी किंतु ए प्राइमरी लागला 2 डिग्री से तो ये अलग अलग प्राइमरी है ये समान प्राइमरी हेले नहीं तो एनपीआरपी ये प्राइमरी कार्बन है 3टा हाइड्रोजन ये प्राइमरी कार्बन केतरा हाइड्रोजन 3टा एथरे 3टा गोटे बॉन्ड मला पर 3टा हाइड्रोजन एथरे गोटे बॉन्ड मला पर 3टा हाइड्रोजन टोटल पर केतरा रहला 6टा तो 6 प्राइमरी रे एक रेट ऑफ रिएक्शन 6 सेकेंडरी केतरा सेकेंडरी कार्बन एठी एथरे 2टा बॉन्ड मला आरे जोड़े है जोड़े हाइड्रोजन सेकेंडरी रेट आला 3.8 तले 7.6 टर्शियरी टर्शियरी ला एठी टर्शियरी गोटे थिवो कार्बन तने ये तो बॉन्ड एपड बनला एपड बॉन्ड मला एपड बनला टर्शियरी केतले केतरा हाइड्रोजन अछि टर्शियरी गोटे हाइड्रोजन अछि टर्शियरी रेट केते ना 5.2 तो ये आसेना 5.2 एनपी डैश आरपी डैश एनपी डैश आरपी डैश एथरे एटा हला एनपी डैश माने आ गोटे प्राइमरी अलग प्राइमरी टा एठी केतरा हाइड्रोजन 3टा हाइड्रोजन अछि 3टा गुणन 1 दैट इज इक्वल टू 3 तो सबटु अधिक वैल्यू कारो एनपीआरपी हला 6 एनएसआरएस हला 7.6 एनटीआरटी हला 5.2 एनपीआरपी डैश हला 3 तो सबटु अधिक हला एनएसआरएस दैट इज 7.6 तले एठी मेजर प्रोडक्ट के आसीबो सेकेंडरी एठी मेजर प्रोडक्ट के आसीबो सेकेंडरी इला पिला बहुत भूल करंथ प्राय पिला भूल करिक आसन पिला बहुतरी टर्शियरी अछि तो टर्शियरी टा मेजर प्रोडक्ट क्लोरीन टा को मीट लगे दे द एक्चुअली क्लोरीन टा कोड लागबो एठी लागबो तो क्लोरीन टा एक्चुअली कोड लागबो ना ए केस रे लागबो एठी लागबो क्लोरीन कारण एठी सेकेंडरी टा आसीबो मेजर प्रोडक्ट के आसीबो मेजर प्रोडक्ट सेकेंडरी आसीबो मेजर प्रोडक्ट तो क्लोरीन लागथिले तमको एबेला सॉल्व करिया पड़े जे ए जो क्वेश्चन मु तुम देखबो कहू छी वर्तमान ये तुम लेवल पे न तुमको एटा पचार दबो ये क्वेश्चन तो प्रोपेन वाला क्वेश्चन तुम पचार दबो मतलब कि ना तुमको सब ब्रोमीन दे थियो ब्रोमीन देले तुम सुविधा कोना मु कहू छी अच्छा एठी पळे आसो ए क्वेश्चन को पळे आसो ये तो हला 1 डिग्री एटा हला भी 1 डिग्री एटा हला कितने डिग्री 3 डिग्री एटा हला 2 डिग्री एटा हला मतलब सेम क्वेश्चन ये जो क्वेश्चन है सेम क्वेश्चन हैला छोड़ दे एरा कोन हला कि वर्तमान तुम देखो तुमको एठी तो किछ एठी तो माने तुम फार्मूला जो सेकेंडरी डा मोर स्टेबल से दे लगे देली तो एठी टर्शियरी मोर स्टेबल लगेला भूलेला एठी आंसर कमाला सेकेंडरी वर्तमान एठी ब्रोमीन देतले तुमर किछ असुविधा नै थांदा तुम यदि क्लोरीन जगह एठी ब्रोमीन दे थांदा एठी क्लोरीन जगह तुमको यदि मु लगे देथन कोन ब्रोमीन ताल तुम कोन करथन तो ना तुमको आंसर लगेया बहुत सहज होइतन ब्रोमीन माने सबटु अधिक स्टेबल सेट लगेबो त माने सेकेंडरी टा अधिक स्टेबल तो ब्रोमीन इट लगेबो ब्रोमीन माने जे अधिक स्टेबल तो टर्शियरी टा मोर स्टेबल तो टर्शियरी यदि मोर स्टेबल त टर्शियरी जगह लगेबो काहे कि ना ब्रो टर्शियरी पाखर त रेट बाहर करबो नि कि टर्शियरी पाखर केतरा कार्बन अछि बोटे रेट हेला को इनटू 1600 तो ये जो 1600 वाला तो सबटु अधिक ना सेति पे टर्शियरी रेट सबला से मेजर प्रोडक्ट तो ब्रोमीन केस रे कि चिंता करनी ब्रोमीन केस रे मेजर प्रोडक्ट आसी टर्शियरी टर्शियरी नतले सेकेंडरी सेकेंडरी तोल गसिबो प्राइमरी तो तुमको जेते बेले भी क्वेश्चन दबो बोर्ड लेवल अनुसार तुमको जेते बेले भी क्वेश्चन पचारे जदी बडो बडो कंपाउंड त तुम सेतले ब्रोमीन पके देथियो सेति पे तुमको सार माने ये सब जनस कहतनी सार माने जानि जे तुम ब्रोमीन पके देले तुमरो फार्मूला अनुसार बाहर पडियो जे मोर स्टेबल सी बनला मेजर प्रोडक्ट क्लोरीन देले सेति कोन आसीबो ना रेट ऑफ क्लोरीनेशन टाको देखिया पडे हला कि तासे तो नंबर ऑफ प्राइमरी हाइड्रोजन टाको देखिया पडे तुम तमु सेति में क्लोरीन जनरली पकानतनी क्लोरीन भी जे तुम पकेबे मिथेन इथेन प्रोपेन रे क्लोरीन पकेबे ब्यूटेन पले आसला आइसोब्यूटेन पले आसला से केस रे तुम क्लोरीन पके के आंसर को बाहर करे परीक्षा देबेनी माने बोर्ड लेवल कथा को सेटा ब्रोमीन पके दे ब्रोमीन पके देले तुमको एते सब जिंस करया नी तुम सिंपल कहबो भाई 3 डिग्री टा मेजर प्रोडक्ट 3 डिग्री एल्किल हैलाइड सब तो अधिया मेजर प्रोडक्ट ताटु कम आसे सेकेंडरी एल्किल हैलाइड ताटु कम आसे प्राइमरी एल्किल हैलाइड बुझेला ना बुझेला जो माने बुझि पालो मतलब लागो जे समान को पूरा बढ़िया लागि थबो एपर्तन मजा लागि थबो कारण ए जिंस तुम तुम क्लास रे पढि नथिबो तुम सार मन तुम कहि नथिबे जदी तुम गोटा नुवा लागिला बा भल लागिला प्लीज दया करी चैनल को सब्सक्राइब करबो हालांकि सांग मानक सहित वीडियो शेयर कर लाइक बटन दबेब तासत कमेंट रे कह सर बहुत बढ़िया लगेगा वीडियो बुझेगा ना बुझेल एपर्तन पूरा क्लीयर मतलब लगे समस्त क्लीयर हो पांच दस मिनट टॉपिक कहीदे देखो आम पूरा डिटेल्स जाऊँ एमती ना जे मुझे उड़े दूसरे तुमको पूरा गोटे गोटे मेथड गोटे गोटे क्लास घंटे लेखा क्लास बुझे तो पूरा डिटेल्स जमी तुमको अलग किसी कुआ बुझा पड़ोनि बा एमती आउ किसी ना जो तुमको डाउट रोज वीडियो देखी सारा पर भी तुम आहुरी बहुत उड़ेगा मुझे सेमती पढ़ू मुझे पूरा अति डिटेल्स पढ़ाऊँ क्या आम पाखे टाइम ये वन सर्ट वीडियो नुह जो तुमको एका थर के पढ़े सारे भी सब जगह मेथड प्रिपेरेसन मुझ भाई आम टाइम जो पचे कि क्लीयर कट सब जिन बुझे
बुझेगा। नेक्स्ट रेट ऑफ रिएक्टिविटी आसे रिएक्टिविटी जो आसो रिएक्टिविटी सब अधिक आसे फ्लोरीन तापर क्लोरीन तापर आसे ब्रोमीन तापर आसे आयोडीन अथवा हालोजन सहित आम हालो जो हाइड्रोकार्बन सहित आम हालोजन आड करूचे सब अधिक रिएक्टिव किए हम सब अधिक रिएक्ट है फ्लोरीन तापर आसो क्लोरीन तापर आसो ब्रोमीन तापर आसो किए आयोडीन सब मैक्सीम रिएक्टिविटी है फ्लोरीन तापर क्लोरीन तापर ब्रोमीन तापर आयोडीन फ्लोरीन जो आसे एक्सप्लोजन करे थी एक्सप्लोसिव से जेनराली फ्लोरीन को रिएक्शन में पार्टिसिपेट कराते कारण फाटे भाई बुझे कि आयोडीन जो आसो ये कौन करे ना बहुत स्लो रिएक्शन करे और रिवर्सिबल तो जेनराली सब रिएक्शन क्या निजाए क्लोरीन को निजाए ना ब्रोमीन तुम्हें पचार सर रेट ऑफ क्लोरीनेशन पढ़ेल रेट ऑफ ब्रोमीनेशन पढ़ेल आयोडीनेशन पढ़े दिव ना क्लोरीनेशन पढ़े जेनराली फ्लोरीन को निजाए एक्सप्लोजन हो जाए आयोडीन रेट ऑफ रिएक्शन बहुत कम एमती भी आयोडीन जो रिएक्शन करो से बैकवर्ड रिएक्शन पड़ा तुम्हें आल्केन ने आयोडीन रिएक्शन कराइल ये कौन ना एम रिवर्सिबल रिएक्शन आसे ये आयोडीन ये एच एच आई हो पलैबे बाकी ये बनब आर आई आल्केन आयोडेड ये पुणी बैकवर्ड रिएक्शन ही पलैब ये पुणी पड़े जो बैकवर्ड रिएक्शन हो जाए तो ये आयोडीन सहित रिएक्शन रिवर्सिबल आसे सहित आसे कौन ना वेरी स्लो एंड रिवर्सिबल जदि जदि तुमको आयोडीन सहित रिएक्शन करार अच्छी तेल तुम ऑक्सीडाइजिंग एजेंट नहीं पार एच आई ओ थ्री ना एच एन ओ थ्री क्या सहित रिएक्शन कर एच आई ओ थ्री ना एच आई एच एन ओ थ्री एमती एच आई सहित रिएक्शन कल कौन हम ना एच आई ओ थ्री पकईदे कौन हम ना ये है एच आई प्लस एच आई ओ थ्री ये बनी थी आयोडीन फाइव एच आई सहित रिएक्शन कराए ये बनी थी थ्री आई टू प्लस थ्री एच टू बुझेगा जो तुम धर एच आई सीना रही है बैकवर्ड पड़े ये एच आई टाक बाहर करदे कौन करते एच आई ओ थ्री पकड़ दिखाते आईओडी के एसिड कौन पकई दिखती आईओडी के एसिड आईओडी के एसिड पकड़े ये एच आई ओ थ्री कौन कर आईओडी के एसिड जो एच आई अच्छी ऑक्सीडाइज करके आयोडीन बनदेव आयोडीन बनदे सी आयोडीन और बैकवर्ड को रिएक्शन नहीं पार ना तुमको जदि आयोडीनेशन रिएक्शन करार अच्छी आल्केन को आयोडीन सहित रिएक्शन करार अच्छी एक्सट्रा कौन कराए ना गोटे आयो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट आयोडिक एसिड आड कर ना एच एन ओ थ्री भी तुम आड करपर एच आई को जितेबाला एच एन ओ थ्री आड कर सेमती रिएक्शन करेंगे आयोडीन बाहर ता सहित एनओ टू बाहर सहित वाटर बाहर रिएक्शन तुम बालान्स चेंज कर रिएक्शन बालान्स करूना बुझेगा तो ये है रेट ऑफ रिएक्टिविटी ऑफ हालोजन क्या कौ हालोजन रिएक्टिविटी अधिक तो सब अधिक फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन बुझेगा रिएक्टिविटी अर्डर आम पड़ते हैं कौटे आल्कोहल आड करते हालोजन एसएल से कौन एच एफ स्मलर देन एच सी एल स्मलर देन एच बी आर स्मलर देन एस सब अधिक था एच आई ये सब अधिक किए फ्लोरीन सब कम किए आयोडीन बुझ पाइल ना बुझ पाल हाँ हालोजेनेशन सर कि न सर अरे बुझेगा ना बुझेगा क्वेश्चन गोटे देख देख तुमको सब ब्रोमीन वाला दबो तुमको दे सी एच थ्री सी एच ए सी एच रो थ्री प्रोटेन देली ब्रोमीन सी एच टू सी एच थ्री ब्रोमीन इन प्रेजेंस ऑफ एच मतलब पचार कौन हम तुम ये चिंता कर सर ब्रोमीन देखा मोर किसी असुविधा ना सब किए अधिक मेजर प्रोडक्ट ना टर्सरी थे टर्सरी टर्सरी ना सेकेंडरी सेकेंडरी थे प्राइमरी तो मेजर प्रोडक्ट ये किए ये प्राइमरी सेकेंडरी मेजर प्रोडक्ट किए सेकेंडरी सी एच थ्री सी एच ए लगे बी आर ये लगे सी एच रो थ्री मत पचार सी एच रो थ्री सी एच ए सी एच रो थ्री सी एच रो थ्री आपको देखा ब्रोमीन इन प्रेजेंस ऑफ एच कौन आसो सब अधिक मेजर प्रोडक्ट किए टर्सरी टर्सरी ना सेकेंडरी ना प्राइमरी तो टर्सरी अच्छे तो ये हाइड्रोजन टाइम हटिया बदलने कौन लगे दबा ब्रोमीन लगे दबा तो तुमको सब ब्रोमीन दबो बोर्ड रब ब्रोमीन ही क्वेश्चन आस कितु ये क्लोरीन दे था कौ क्वेश्चन हो नीट क्वेश्चन से प्राइमरी आसो मेजर प्रोडक्ट है कि तो ये भितर को तुम से पकाते ब्रोमीन पकई दिखे से आंसर बाहर जाए बुझेगा मत लगुच हालोजेनेशन अफ आल्केन को पूरा अति डिटेल्स तुम बुझेली है कि तुम्हें भी अति डिटेल्स बुझे थो मत बहुत बढ़िया लगेगा बुझे कि तेणुक तुम कम आपको आउ थे भलसे देख ता सहित आपको प्रैक्टिस कर भलसे पूरा आराम से प्रैक्टिस कर देख से जो मेथड ऑफ प्रिपरेशन जो मेथड कौन मेथड टू डिटरमाइन मेजर प्रोडक्ट ताको मु नोट रू ओमिट कर देसी कारण बहुत गुड़े पिला बुझीपारे तो ताको आम सी सी पिला कहूँ बुझे तो जदि से तुमको इम्पोर्टेंस लगे तुम निजे नोट्स तुम बनकर लिखीदेव कि टाइप मेजर प्रोडक्ट क्लोरीनेशन टाइम बाहर करते ब्रोमिनेसन तो किसी असुविधा नहीं ब्रोमिनेसन तो सब टर्सरीटा मेजर प्रोडक्ट आसो ना सेकेंडरी ना प्राइमरी क्लोरीनेशन टाइम तुमको फर्मुला एनपीआरपी एन एस आर एस एन टी आर टी करा पड़े तो जब तुम सब रिक्वयरमेंट तुम खातर गोटे सैड्रे निजे लिखीद से नोट्स ना तुम आगुआ कहीदेव तुम तुमको नोट्स में खोज कि यहाँ मुझे बुझे मुझ नोट्स पढ़ देवी
ସେଟା ମୁଁ ନୋଟ୍ସରେ ଲେଖିନି କାରଣ ପିଲାମାନେ କନଫ୍ୟୁଜ୍ ହୁଅନ୍ତି ଭାରି ବାରମ୍ବାର ଗୋଟେ ଜିନିଷ କହିଥିଲେ ପିଲା ପଚାରେ ଭାରି ରେଜଲ୍ଟ ତୁମେ ନୋଟ୍ର ସେଟା ହଟାଇଯାଇଛି ତେଣୁ ଯେଉଁମାନେ ବୁଝିପାରିଲ ତାକୁ ସେଟା ନୋଟ୍ରେ ଉଠେଇଦେବ ଯେଉଁମାନେ ନ ବୁଝିପାରିଲ ସେଟା ଛାଡ଼ିଦେବ ତମର କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ ତମର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ସବୁବେଳେ ଗ୍ରୁମିନେସନ୍ ହିଁ ଆସିବ ଗ୍ରୁମିନେସନ୍ ଗୋଟିଏ ଫର୍ମୁଲା ଟର୍ସରୀ ଗ୍ରେଟର୍ ଦେନ୍ ସେକେଣ୍ଡାରୀ ଗ୍ରେଟର୍ ଦେନ୍ ପ୍ରାଇମେରୀ କ୍ଲିୟର କ୍ଲିୟର ନା କ'ଣ କହୁଛ ସାରିବ ଏଇଟ୍ର କ୍ଲାସ୍ ଠିକ୍ ଅଛି ତ ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ୍କୁ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଆସିବା ଆମେ ଆଉ ଯେଉଁ ମେଥଡ଼ ଗୁଡ଼ାକ ଅଛି ଆଲ୍କିନ୍ରୁ ଯେଉଁ ଆସିବ ପ୍ରିପାରେସନ୍ ସେଟା ପଢ଼ିବ ଦେଖ ଡିଟେଲ୍ସରେ ସବୁ ଜିନିଷ ମୁଁ ପଢ଼ାଉଛି ତ ବ୍ୟସ୍ତ ନାହିଁ ଧୀରେ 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 ଗୋଟେ ଗୋଟେ ପରେ ଭିଡ଼ିଓ ମୁଁ ଛାଡ଼ି ଚାଲିବି ତୁମମାନଙ୍କର କାମ ତୁମକୁ ଡିଟେଲ୍ସରେ ଦେଖିବାର ଅଛି ନୋଟ୍ସ ବନେଇବାର ଅଛି ନୋଟ୍ସ ଡାଉନଲୋଡ଼ କରି ସେଥିରେ ତାକୁ ପଢ଼ିବାର ଅଛି ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କରିବାର ଅଛି ସାଙ୍ଗସାଥିମାନଙ୍କୁ ଭିଡ଼ିଓ ସେୟାର କରିବାର ଅଛି ତୁମମାନଙ୍କର ବହୁତ କାମ ଅଛି ବୁଝେଇଲା କି ଠିକ୍ ଅଛି ଧନ୍ୟବାଦ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଅଶେଷ ଅଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ ମୋର ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଆଉ ପାଠ ପଢ଼ୁଥାନ୍ତୁ